सबसे पहले हम क्या करेंगे, वी विल रिवाइज वट एवर वी हैव रेड इन द लास्ट वीक, ताकि रिकॉल रे पॉइंट्स, एंड वंस वी आर डन विद दैट विल, हमारा एम रहेगा कि आज हम जियोमॉर्फोलॉजी पार्ट कंप्लीट करते हैं, एटलीस्ट वर्ल्ड वाला पार्ट. ऑलराइट, सो लेट्स स्टार्ट. सो जियोमॉर्फोलॉजी हमने स्टार्ट की थी, तो क्विक रिविजन है कि ताकि अब आपको आइडिया लग जाए व्हाई रिविजन इज इम्पॉर्टेंट. ओके, सो लेट्स स्टार्ट. वन सेकेंड. All right. So let's start. Okay. तो सबसे पहले हमने क्या स्टार्ट किया था, ओरिजिन ऑफ दी अर्थ के बारे में थ्योरीज आई थी, राइट. सो फर्स्ट थ्योरी वॉज नेबुला हाइपोथेसिस, जो किसने दी थी, ज्योग्राफर्स के नाम याद रखने की जरूरत नहीं, एक दो नाम याद कर लो, इमैनुअल कांट, लैपलेस, ये अटैच थे, राइट. तो बेसिकली इसने क्या कहा था, इस थ्योरी में कहा था कि इनिशियली देयर वाज अ मटीरियल, बेसिकली सन वॉज प्रेजेंट, सन से एक मटीरियल डिटैच हुआ एंड स्टार्टेड रोटेटिंग अराउंड द सन सिंपली, और वो धीरे धीरे कंडेंस हुए, सॉलिडिफाई हुए, वो गैस पार्टिकल्स, एंड इट स्टार्ट एंड इट फॉर्म द प्लैनेट्स एंड स्टार्टेड रिवॉल्विंग अराउंड द सन. दिस वाज द बेसिक नेबुला हाइपोथेसिस, नेबुला ऑफ सन सेपरेटेड स्टार्टेड रोटेटिंग. देन केम द बाइनरी थ्योरी. बाइनरी थ्योरी, बाइनरी थ्योरी किसने दी थी, बेसिकली चैम्बरलेन एंड मोल्टन ने. उसने सिंपली क्या बोला, सन था एक, कुछ वॉन्डिंग स्टार अप्रोच द सन, इट कोलाइडेड विद द सन, सो पार्ट ऑफ द सन गॉट सेपरेटेड एंड स्टार्टेड रिवॉल्विंग अराउंड द सन. And it formed the planets. So this was the aim of the theory, that is origin of the Earth. This is what they were trying to explain now. But these theories were insufficient. So new theory came, modern theories, which tried to explain the origin of the universe. So there were two theories, Hoyle's steady theory, Big Bang theory. So Big Bang theory kya bol raha hai? Initially there was a particle, right? Tiny ball with infinite temperature and density. It exploded and ultimately energy was released. That energy condensed into matter. And then what happened? So heavier matter got settled at the center, lighter around the periphery of the circle. So ultimately this led to formation of planetesimals, small size, or you can say stars also. Just different between planets and stars is what, in stars still there is a radioactivity going on. That means nuclear reactions. So nuclear reaction is release of energy. And this energy makes these stars glow. But in case of planets, it's not that much, that nuclear reaction is taking place, but not in that amount. All right. So now gravity force and density differentiation. These two are the process that will take place, which will lead to settlement of heavier particles around the core, lighter around the periphery. Right. So small planets, planetesimals, they joined, collided with each other. This led to the formation of large planets known as planets. So this is how Earth was formed. And what are nebula? Localized lumps of gases. Yeah. They are localized lumps of gases. Simply, this thing you have to remember. All right. Then, what else? Yes. In case of universe, what is happening? Universe is expanding. Galaxies are formed. But what is happening? The distance between galaxies is increasing, but as such galaxies are not increasing. Just keep this thing in mind. Okay. And as per the second theory, Hoyle's concept of steady state, what it says that universe is same at all the time. That universe is not expanding. Just keep this, all right, this thing you can remember. All right, then how we measure distance via light year. It is a measure of distance, not measure of time. Where we know the speed of light is the standard value 3 into 10 to the power 8 meter per second. This is standard value, right? Then, since we know the speed of light and we know how much time sunlight takes to reach the earth, so we can calculate the distance. So, this is light year. So, how much time it takes? 8.311 minutes. All right. Then comes solar system. So, we know in case of solar system, we have 8 planets, sun, and what is the condition for the formation of planets? First one needs to revolve around the sun, and it is able to clear the all the objects which are coming across in its path of orbit. Clear the objects, revolve around sun. And thirdly, what we have?
that it should be able to maintain the spherical shape. So via hydrostatic equilibrium. So Pluto is the dwarf planet, not planet as such. So we have 8 planets, Mercury, Venus, Earth, Mars. These are inner planets. Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. These are outer planets. So these are known as Jovian planets. These are terrestrial planets. So we also call it as extraterrestrial planets, Jovian planets. They have rocky structure. They have gaseous dominance. And what all basics you need to remember in case of Mercury missions, few missions are NASA's Mariner 10, European Japan's Bepi Colombo, NASA's Messenger. It is the first to orbit Mercury. Venus we have because it is known as Earth's sister planet or twin planet. Why? Because of its size, mass, closeness to Sun and various features which are found at the Earth also. Folded mountains, plateau, volcanoes. Now defense, Earth spins west to east, whereas Venus east to west. There are only two planets which spin east to west, Venus and Uranus. And it is the brightest planet, evening star, morning star. All right. Then we have Earth, blue planet. We know 29% of Earth is land, 71% is water. That's why it is blue planet. Mars, it has carbon dioxide atmosphere. It is red giant or red planet. Why? Because of presence of iron oxide. Two moons, it has Phobos and Deimos. Mercury, Venus, no moon. Earth has one moon. Mars has two moons. Jupiter, Juno mission, maximum moons, 53 moons. One mission, Voyager mission. It has discovered faint rings. What are rings around the Jupiters? They are made up of gases. Which are gases? Hydrogen and helium. And it is largest outer planet. Then Saturn. Saturn is made of hydrogen, helium, 53 moon, 7 ring system, missions, Pioneer 11, Voyager 1 and 2, Cassini. Remember this. Uranus, Voyager 2 mission, 27 moons. And it is made of ice material, which is made up of water, methane and ammonia. Same with Neptune, ice giant, water, methane, ammonia, 13 moons, Voyager 2. So Voyager 2 has gone to all the planets. But from Earth, it has crossed Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. Just keep. All right. This thing we studied about the how moon was formed. Where is that? How moon was formed? There were two theories, same like nebula hypothesis. So what George Darwin said, so that part of Earth got separated and it created a depression, and it formed the moon and started rotating around the Earth. That depression is Pacific Ocean. So this was given by George Darwin. And another theories like binary theory, a big splat moment. A part approached the Earth, collided, and then part of Earth started rotating around the Earth. So that is big splat moment or giant impact. Okay. Then we studied about the Sun. Right? Sun has the various parts, core at the center, radiative zone, convective zone. So this is Earth's surface. Then Earth has the atmosphere. So lowest part of atmosphere, that is photosphere. It is lowest layer, it is a visible surface and brighter outer layer. So we just need to remember these keywords only now. Because we have revised it. Lowest layer, visible surface, bright outer layer. Right? Then above photosphere, we have chromosphere. It is red color and appearing only during eclipses. Right. Burning gases. Then we have transitional zone where there is rapid rise of temperature. Then we have outermost layer, corona, outermost part. It was first observed during eclipse. It is hottest part. So how temperature variation is taking place? We can see at the surface, we have high temperature, but at photosphere temperature decreases, then it increases. Then suddenly it is between transition zone and at corona, we have maximum temperature. All right. Then various phenomena are observed. What are those? First, solar winds. Solar winds are nothing. These are plasma winds, or you can say ionized gas. Right now, what we have neutral gases, but if gases have some ions present, lose electron, so it becomes ionized gas. So these are solar winds. So they have charged particles because of that ions only. All right. So they cause phenomena of aurora on the Earth. How aurora is formed? Earth is surrounded by the magnetic field, which we call it as magnetosphere. So solar winds come. So magnetic field blocks the solar winds, first of all. But at the higher latitudes, North Pole, South Pole, there is gap. So solar winds enter and they create the phenomena where
at high latitude, upper atmosphere, thermosphere, ionosphere, you need to remember, and how electron absorbs the energy, moves to higher state, then comes back, releases photon that forms colorful lights. So this is aurora phenomena. Then solar flares we have, these are nothing but on the sun surface itself. They are bright spots. These are solar flares. And these are formed due to what? Magnetic storms. And because of this, temperature of sun increases. Aise ye spots hume ek aur milte, they are sun spots. But these are what? Dark spots. Dark spots kyun ho rahe? Again, magnetic field ki wajah se ho rahe. But in case of dark spots kyun ho rahe? Is release of more heat from the sun. So this increases intensity of solar wind on Earth. So this causes geomagnetic storm. तो जो ये अर्थ सन पे ये सनस्पॉट्स क्रिएट करते हैं, क्या क्रिएट करे? जियोमैग्नेटिक स्टॉर्म्स. तो इंक्रीजिंग सोलर विंड्स तो अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड को अफेक्ट करते हैं, राइट? देन ऐसी सोलर प्रोमिनेंस के सेम मैग्नेटिक डिस्टर्बेंस की वजह से पर ये आर्क ऑफ लाइट क्रिएट होती है, राइट? सो आर्क ऑफ गैस दैट इज सोलर प्रोमिनेंस. एंड इसकी वजह से क्या हो रहा है? देयर इज अ इंक्रीज इन मैग्नेटिक फील्ड एंड एडप्ट्स लार्ज अमाउंट ऑफ सोलर मटेरियल इनटू स्पेस. Plasma, one of the four fundamental states, solid, liquid, gas, and plasma. So, example ke plasma ki use lightning and electric sparks hote hain Earth pe. Neon light is also because of plasma. These are examples of science and tech. So, ye bhi UPSC pooch sakta hai. Plasma kya hota hai and application of plasma. Jaise last year pucha tha application of solar winds or geomagnetic storm. All right. ओके, देन सनस्पॉट्स कोरोनल होल्स भी बोलते हैं. इट अकेयर्स आफ्टर द पीरियड ऑफ 11 ईयर सोलर साइकिल. बाकी हमने पढ़ लिया, राइट? सो दीज आर द बेसिक्स. ऐसे रिवाइज करना, देखो हार्डली हमें कुछ टाइम लगा. देन कॉमेट्स क्या होते हैं? दे हैव हेड एंड टेल. टेल आर मेड अप ऑफ डस्ट एंड टेल या गैस का बना होता है. हेड होता है न्यूक्लियस प्लस कोमा, राइट? सो न्यूक्लियस किसका बना होता है? आइस एंड डस्ट. टेल भी डस्ट एंड गैस. So these are chunk of ice and rocks accompanied by coma and tail. Then we have meteorites. Ye basic dhyan rakhna. All right. So basically meteorites kya hote hain? These are like asteroids only. Asteroids kya hote hain? Which are found between Mars and Jupiter. To wahan pe hame asteroids milte hain. To humne dekha tha Ceres, largest asteroid, right? All right. Then meteorites jab ye earth ke atmosphere mein enter karte hain, they will face friction. So they are known as meteor. Then earth pe pahunche meteorite. That's it. ये ध्यान रखना. मीटियोर को हम शूटिंग स्टार भी बोलते हैं. ये आ सकते हैं कंपैरिजन. तो डिस्टेंस देखो हम किस में मेजर करते हैं? एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स बोलते हैं ईयू या फिर लाइट ईयर्स. इसके टर्म में हम मेजर करते हैं. सो अर्थ का डिस्टेंस सन से कितना है? 1 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट या 1 लाइट ईयर. सबसे दूर क्या है? नेपच्यून. डेंसिटी वाइज अगर हम देखें मैक्सिमम किसके? अर्थ की मैक्सिमम डेंसिटी लीस्ट सैटर्न की. अर्थ के बाद आती है मरकरी, फिर वही डिक्रीजिंग ऑर्डर चलेगा. देन रेडियस लार्जेस्ट कौन सा? जुपिटर. सबसे छोटा मरकरी. मून्स हमने देख लिए. देन वी हैव मार्स और जुपिटर के बीच में एस्टेरॉइड्स, लार्जेस्ट सीरीज. देन ऐसी क्यूपर बेल्ट है, इट इज स्मॉल ऑब्जेक्ट्स का बियॉन्ड नेपच्यून. यहाँ पे कौन सा पहुंचा? अभी भी वॉयजर 2 ही रीच किया. तो यहाँ पे जो छोटे छोटे प्लैनेट्स है, ड्वार्फ प्लैनेट्स, एरिस, मेकमेक. So asteroids kya? Small rocky body found between Mars and Jupiter. Kuiper belt similar to asteroid belt. Objects made up of ice. वही जो Uranus, Neptune बने. Water, methane, ammonia. Then how Earth's surface was formed? Evolution of the Earth. We know process kya था? Core बना. And it separated into different layers. Which all? Mantle, core, mantle, crust, atmosphere. क्या क्या process थे? Density differentiation. And then we have degassing phenomena. ये phenomena था. इसकी वजह से क्या हुआ? जो हमारा earlier atmosphere था, hydrogen, helium का बना हुआ था, it got removed by solar winds. And then degassing से new gases आई. कौन-कौन सी gases आई? Water vapor, nitrogen, carbon dioxide, methane, ammonia, थोड़ा बहुत oxygen. इससे क्या हुआ? Rainfall हुई. जो depression थे earth पे, वो fill हुए, water fill हुआ. तो water में photosynthesis start हुआ. This led to release of oxygen. तो आज का जो present atmosphere है, जहाँ 78% nitrogen, 21% around oxygen, ये form हुआ. So this is the process of formation of Earth and different layer. So अगर हम ये observe करें, पहले ocean continents बने, rich in carbon dioxide, then marine organisms. सबसे पहले marine में life आई थी, कौन सी आई?
ब्लू ग्रीन एल्गी जो यूनिसेलुलर बैक्टीरिया है, उसके बाद आर्थ्रोपॉड्स है सॉफ्ट बॉडी, देन अभी भी लैंड पे कोई लाइफ नहीं थी पर मरीन वाटर में थी इनवर्टिब्रेट्स विदाउट स्पाइनल कॉर्ड्स वगैरह ये सब आई, फिर फिश आया, फिर लैंड पे प्लांट्स आए, फिर वर्टिब्रेट्स आए, एम्फीबियंस, कोलबर्ट्स फिनोमेना कब ये पैलोजोइक में, देन रेप्टाइल्स आए, देन रेप्टाइल्स में फ्रॉग टर्टल्स डायनासोर्स, देन मैमल्स, मैमल्स कब है सीनोजोइक में, पहले छोटे वाले आएंगे माइस, फिर बड़े रैबिट्स, फिर एप बंदर, देन फ्लावरिंग प्लांट्स एंड देन ह्यूमंस. अब प्रेजेंट ह्यूमंस कौन से, होमो सेपियंस सेपियंस, एंड वी आर मूविंग टुवर्ड्स विच एपोक, एंथ्रोपोसीन. ये याद कर लेना, कभी कभी यूपीएससी ये पूछ लेती है कि इसको सिक्वेंशियल ऑर्डर में अरेंज करो. तो इओन सबसे बड़ा है, फिर उसके बाद इओन को हम डिवाइड करते हैं एरा में, एरा को डिवाइड करते हैं पीरियड, फिर इपोक, एज. इओन्स एरा, पीरियड, इपोक, एज. शेप ऑफ द अर्थ के ऑब्लेट स्फेराइड जियोइड, विच मीन्स फ्लैट एट पोल्स, बल्जिंग एट इक्वेटर. Then we study about the interior of the earth. Interior of the earth, sources, direct cast, surface rocks, mining area, drilling projects, volcanic eruption. I have explanation is with me. Indirect, we are analyzing the properties of matter through which we found out temperature, pressure and density are increasing. Then seismic activity, meteor, gravitation anomaly, magnetic field anomaly. Ye humne padha tha. Alright. Then we have sources of heat. Sources of heat ke three sources hai. Radioactive decay, jisme aata hai nuclear reaction, fission, fusion. Then tidal friction and residual heat, jisko primordial heat bhi bolte hai. Jab earth form hua tha, jo heat bachi gayi thi, usko hum bolte hai primordial heat. Right? Okay. Then we have earthquake, shaking of the earth, simple terms mein. That is earth. So, jahan pe release ho rahi hypocenter focus, सरफेस पे जो नियरेस्ट पॉइंट एपिसेंटर. टू वेव्स होती है, पी वेव, वेस्ट वेव. पी वेव फर्स्ट टू अराइव, लॉन्गिट्यूडनल. यहाँ पे क्या हो रहा है, जिस डायरेक्शन में एनर्जी मूव कर रही है, उस डायरेक्शन में पार्टिकल्स मूव कर रहे हैं, सो स्क्वीजिंग एंड स्ट्रेचिंग इज टेकिंग प्लेस. तीनों मीडियम, एस वेव ट्रांसवर्स, इट पासिस थ्रू ओनली सॉलिड मीडियम. देन वी हैव सरफेस वेव्स. सरफेस वेव में क्या आ रहा है, इट इज लास्ट टू अराइव, ट्रांसवर्स है, इट ट्रेवल्स ओनली अक्रॉस द सरफेस. ये ध्यान रखना बस. ऑलराइट, देन वी हैव शैडो ज़ोन्स क्रिएट हो रहे हैं. हाँ, साइस्मिक वेव्स हेल्प्स इन अंडरस्टैंडिंग द इंटीरियर ऑफ द अर्थ. क्यों, थ्री प्रॉपर्टीज थी, रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन, वेलोसिटी इज प्रोपोर्शनल डेंसिटी ऑफ मीडियम, पी वेव थ्रू ऑल थ्री मीडियम, एस वेव थ्रू सॉलिड. सो इसकी वजह से शैडो ज़ोन जो क्रिएट हो रहा है, एस वेव का क्या 143 टू 180 दोनों साइड पे, पी वेव का सॉरी पी वेव का 140 थ्रू 180 है, सॉरी एस वेव का 140 टू 180 और पी वेव का 105 टू 180, ये ध्यान रखना, सॉरी स्लिप ऑफ टंग. ऑलराइट, सरफेस वेव टू टाइप्स की, लव एंड रिले. टाइप्स ऑफ अर्थक्वेक, टेक्टोनिक फैक्टर्स, जो भी कॉजेस है, कॉजेस के बेसिस पे क्या, प्लेट्स की मूवमेंट की वजह से, वोल्केनिक इरप्शन, कोलैप्सिंग ऑफ माइंस, एक्सप्लोशन एक्टिविटी, न्यूक्लियर वगैरह, बॉम्ब्स हम ब्लास्ट कर रहे, रिजर्वर इंड्यूस्ड. रिजर्वर इंड्यूस्ड का एग्जांपल कोयना दिया था मैंने, कोयना अर्थक्वेक. इफेक्ट्स, ये यूपीएससी पहले पूछ चुके, इफेक्ट रेडॉन गैस रिलीज होती है, रिवर कोर्स चेंज हो रहा है, असम अर्थक्वेक की वजह से वाला, ग्राउंड शेकिंग, लैंडस्लाइड, एवलांचेस, फ्लड, फायर्स, इंफ्रास्ट्रक्चरल डैमेज, सुनामीज, सॉइल लिक्विफैक्शन, वेज सॉइल लूजेस इट्स सॉलिड स्ट्रेंथ, लॉस ऑफ लाइफ. सो दीज आर दी एग्जाम्पल. एंड गुजरात अर्थक्वेक की वजह से बिकॉज ऑफ अलावन फॉल्ट, सो वहां पे फॉल्टिंग की वजह से लैंड अपलिफ्टमेंट. अभी रिसेंटली टर्की अर्थक्वेक हुआ, क्यों हुआ, बिकॉज ऑफ कोलिशन ऑफ, और यू कैन से सबडक्शन ऑफ अफ्रीकन प्लेट अंडर यूरेशियन प्लेट. तो कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट कन्वर्जेंस हो रही है, उसका फर्स्ट फेज क्या है, ओशन कन्वर्जेंस, ओशन कॉन्टिनेंट कन्वर्जेंस, दैट मीन्स मेडियन सी, ओशन ओशन प्लेट, यूरेशियन प्लेट, कॉन्टिनेंट प्लेट. एंड डिस्ट्रक्टिव पावर की बेसिस पे सबसे ज्यादा डिस्ट्रक्टिव है सर्फेस वेव, देन एस वेव, देन पी वेव, बिकॉज इनका नेचर क्या है, ट्रांसवर्स नेचर है, ऐसे शेकिंग कर रही है. ऑलराइट, देन स्ट्रक्चर ऑफ द अर्थ, हमने देखा था मैकेनिकली हम कैसे क्लासिफाई करते हैं, इनर कोर, आउटर कोर, मेसोस्फेरिक, एस्थेनोस्फेयर, लिथोस्फेयर. लिथोस्फेयर कंसिस्ट ऑफ क्रस्ट एंड अपर पार्ट ऑफ मेंटल. केमिकली क्या करें, सिंपली कोर, मेंटल, क्रस्ट. क्रस्ट में क्या है, क्रस्ट को हम डिवाइड करते हैं ओशियनिक क्रस्ट, कॉन्टिनेंटल क्रस्ट. तो कॉन्टिनेंटल क्रस्ट की थिकनेस ज्यादा है, इसकी कम है थिकनेस,
पर डेंसिटी कॉन्टिनेंटल क्रस्ट की कम है, ओशियानिक क्रस्ट की ज्यादा है। कॉन्टिनेंटल क्रस्ट किसका बना है? फेल्सिक मटेरियल। ओशियानिक क्रस्ट किसका बना है? मैफिक मटेरियल। ये ध्यान रखना बस। फेल्सिक का लाइटर एलिमेंट सियाल, एग्जाम्पल ग्रेनाइट। ओशियानिक इज मैफिक, सीमा डोमिनेट्स, दीज आर डेंसर। और क्रस्ट में मैक्सिमम डोमिनेंस किसकी है? ऑक्सीजन की। देन सिलिका, एल्यूमिनियम, आयरन, ये ध्यान रखना। और जो क्रस्ट पार्ट है वो क्या सिर्फ अर्थ का 1% मास कॉन्स्टिट्यूट करता है एंड 0.5 to 1% ऑफ वॉल्यूम। बस इतना ही इसका है। देन वी हैव मेंटल पार्ट। मेंटल पार्ट में क्या रहे? हाँ, बेसिकली इट इज सेपरेटेड फ्रॉम क्रस्ट वाया मोहोस डिसकॉन्टिन्यूटी, पहली बात ये। देन 83% ऑफ अर्थ वॉल्यूम कैप्चर कर रहे हैं, 67% ऑफ अर्थ मास। सीमा डोमिनेट करता है इस। अब मेंटल में क्या है? ऊपर थोड़ा सा अपर पार्ट ऑफ मेंटल। देन वी हैव एस्थेनोस्फीयर जो सेमी सॉलिड स्टेट में, क्यों? रेडियो एक्टिविटी हो रही है वहाँ पे, इसके वजह से रिलीज ऑफ एनर्जी तो रॉक के सेमी सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट हो रहा है। एंड इट इज अ सोर्स ऑफ मैग्मा एंड ऑल्सो एड्स इन प्लेट टेक्टोनिक। डेंसिटी इंक्रीज हो रही है एज कम्पेयर टू क्रस्ट, 3.4। एंड कन्वेक्शन, कन्वेक्शन करंट होती है यहाँ पे, राइट। देन कोर निफे लेयर, डेंसिटी मैक्सिमम 13 ग्राम। कोर में क्या है? इनर कोर सॉलिड है, आउटर कोर लिक्विड है। वहां पे क्या हो रही है? कन्वेक्शन करंट हो रही है। व्हाई? दोस लिक्विड पार्टिकल्स दे रोटेट, क्यों? बिकॉज ऑफ कोरिओलिस फोर्स। उसकी वजह से क्या करे? दे आर क्रिएटिंग कन्वेक्शन करंट। और इसकी वजह से क्या करे? मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रही है, अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड। तो इसको हम बोलते हैं जियो डायनमो प्रोसेस। इट इज क्रिएटिंग सेल्फ सस्टेनिंग अर्थ मैग्नेटिक फील्ड। तो अर्थ अपने आप ही मैग्नेटिक फील्ड को सस्टेन करके रखते हैं। देन वी नो आर ज्योग्राफिकल पोल, देन वी हैव मैग्नेटिक पोल। तो मैग्नेटिक पोल कैसे मूव कर रहा है? इट इज मूविंग फ्रॉम कैनेडा टू साइबेरिया रीजन। और स्पीड क्या है? 40 किलोमीटर पर आवर पर ईयर, पहले क्या था? 10 किलोमीटर पर ईयर। एंड जो एंगल बन रहा है ज्योग्राफिकल एक्सिस है मैग्नेटिक एक्सिस में, वो क्या अराउंड 11.5 डिग्री, ये एंगल है। और ज्योग्राफिकल एक्सिस को अगर हम एक्सटेंड करें, कौन से स्टार को पॉइंट करता है? नॉर्थ, नॉर्थ स्टार, पोल स्टार। तो हमें कभी भी अगर मूव करना है, कंपास नहीं आपके पास, तो आप नॉर्थ स्टार पोल स्टार आइडेंटिफाई कर लो एंड देन यू कैन मूव। ये क्वेश्चन यूपीएससी ने पूछा हुआ है। देन मैग्नेटिक रिवर्सल, मैग्नेटिक रिवर्सल क्या है? अभी मैग्नेटिक एक्सिस आपको ऐसे देखते हैं नॉर्थ पोल साउथ पोल, फ्यूचर में फिर से रिवर्स होगी, नॉर्थ पोल नीचे साउथ पोल इधर। दैट इज व्हाई इट इज डायनेमिक एंड मैग्नेटिक रिवर्सल इज टेकिंग प्लेस। रेडियोएक्टिव न्यूक्लियर रिएक्शन दो टाइप के, फिजन, फ्यूजन। फ्यूजन में कह रहे हैं दो एटम्स कंबाइन करके एक एटम क्रिएट कर रहा है, एनर्जी रिलीज हो रही है। फिजन में वन एटम इज स्प्लिटिंग इनटू टू एटम्स एंड रिलीज ऑफ एनर्जी। ऑलराइट, देन वी हैव, इफ यू कैन लुक एट दिस, अर्थ। अर्थ के अराउंड मैग्नेटिक फील्ड है, राइट। सोलर विंड्स आ रही है, तो कुछ सोलर चार्ज पार्टिकल्स ट्रैप हो जाते हैं, सो दे आर क्रिएटिंग, इसको बोलते हैं वैन एलन रेडिएशन बेल्ट, ये ध्यान रखना बस। और जो जहाँ पे हम क्या कहते हैं स्टॉप कर रहे हैं सोलर विंड्स को, मैग्नेटिक फील्ड, तो कुछ ना कुछ वहां पे एनर्जी रिलीज हो रही है, तो उसको बोलते हैं बोशॉक, बोशॉक, राइट। दिस इज ऑल अबाउट दिस। देन जियोमैग्नेटिक स्टॉर्म्स, सनस्पॉट्स हो रहे हैं, तो अर्थ पे मैग्नेटिक स्टॉर्म के से सनस्पॉट्स क्रिएट हो, उसे जियोमैग्नेटिक स्टॉर्म्स बोल रहे हैं, उससे सोलर विंड्स इंक्रीज हो रही है, तो अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड डिक्रीज हो जाती है। सो इफेक्ट क्या हो रहा है? इट इज अफेक्टिंग आवर आयनोस्फीयर, उसको हीट अप कर रहे, डिस्टॉर्ट कर रहे, हीटेड एंड डिस्टॉर्टेड। देन अब आयनोस्फीयर में क्या हो रहा है? रेडियो कम्युनिकेशन इफेक्ट के लिए हेल्पफुल है, वो इफेक्ट हो रही है। सैटेलाइट ट्रैक, बिकॉज सैटेलाइट आयनोस्फीयर या फिर लो अर्थ ऑर्बिट्स में मूव कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली वहां पे फ्रिक्शन फेस करेंगे, तो उसे सैटेलाइट ट्रैक, तो कम्युनिकेशन सैटेलाइट की फंक्शन इफेक्ट होगी। जीपीएस इफेक्ट हो रहा है जो हमारी नेविगेशन के लिए। देन एस्ट्रोनॉट्स जो रह रहे हैं, दे विल फेस हाई रेडिएशंस। एंड हम अब मैन स्पेस क्राफ्ट, गंगायान जा रहे हैं, तो वो इफेक्ट होगा हमारे मिशंस। इलेक्ट्रिसिटी इफेक्ट हो रही है। देन इवन एनिमल्स, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड पे डिपेंड करते हैं, वो उनकी मूवमेंट इफेक्ट हो रही है। ऑलराइट, मैग्नेटिक फील्ड अगर कंपेयर करें हम, तो मार्स एंड वीनस पे जीरो है। मार्स पे क्यों है? क्योंकि एटमोसफेयर जीरो थिन है, वीनस पे एटमोसफेयर डेंसेस है, थिक है, पर स्टिल जीरो, जीरो मैग्नेटिक फील्ड। मरकरी की थोड़ी बहुत बहुत है, अर्थ की वन मान लो, लार्जेस्ट जुपिटर, सैटर्न की सेकंड लार्जेस्ट। देन देयर डिसकॉन्टिन्यूटीज जो मैंने बताया था, सी एम आर जी एल। तो ओशियानिक क्रस्ट, कॉन्टिनेंटल क्रस्ट, उसको कौन सेपरेट कर रहा है? कॉन्ट्रैक्ट। देन क्रस्ट एंड मेंटल को मोहरे विच, डेपिटी अपर मेंटल, लोअर मेंटल।
Then Gutenberg, core and mantle, inner core, lower core, Lehmann. Yeah. Okay. Then volcanoes पढ़ा था. Volcano में basically क्या है? Type of volcano, andesitic basaltic. Andesitic high silica content, तो इसलिए acidic. Viscous होता है light color. Basaltic low silica, basic. Low viscous, dark color. So basaltic क्या है? Low viscous है. तो that means fluidity है. तो क्या कर रही है? Low height mountains create कर रहे हैं. Because lava जो ऊपर आ रहा है surface पे, वो flow कर जाएगा. So low height. Andesitic viscous है. तो वो क्या create करेंगे? Composite cones. High height वाले and जो lava deposit होंगे तो it will create layers. तो stratified cones भी बोलते हैं. Alright, and explosive होते हैं andesitic, basaltic, less explosive. Alright, then volcanic landforms हमने देखी थी. Volcanic landforms, different landforms कौन-कौन सी थी? एक लार्ज साइज लार्ज बॉडी अपीयर हो रही है सरफेस पे, उसे बोलते हैं बैथोलिथ. देन सॉसर शेप लैपोलिथ, डोम शेप लैकोलिथ, देन एंटीक्लाइन सिंक्लाइन पोजीशन पे फैकोलिथ. अगर खड़ी है वर्टिकल शेप है डाइक्स, देन हॉरिजॉन्टल शेप सिल्स या शीट. ये थे सिल्स एंड शीट. शीट्स थिनर होती है, सिल्स थिकर होती है. ये हमने पढ़ा था. इन एक्सक्लूसिव लैंडफॉर्म्स हमें क्या क्या मिले? सिंडर कॉन्स, कंपोजिट, वो हमने डिफरेंस बताया था आपको. जो एक्सक्लूसिव जो हमें सरफेस पे दिख रहे हैं, तो विस्कस लावा, विस्कस लावा कंपोजिट टाइप ऑफ वोल्केनो, एंडेस्टिक लावा, एसिडिक लावा है, विस्कस है, मोर एक्सप्लोसिव, स्ट्रेटिफाइड है. देन शील्ड टाइप वही लो हाइट वाले, बेसाल्टिक लावा है, बेसिक लावा है, लो विस्कस, दे आर नॉट स्टीप. हवाइन वोल्केनो इसका एग्जांपल है, लेस एक्सप्लोसिव. देन फिशर टाइप ऑफ वोल्केनो, प्लेटूस क्रिएट कर रहे हैं. तो कहाँ कहाँ पे वर्ल्ड में? साइबेरिया में, कैनेडियन शील्ड, स्नेक बेसिन यूएसए में जिसको कोलंबियन प्लेटू भी बोलते हैं, आइसलैंडिक शील्ड, देन डेकन ट्रैप. और ये स्लोली यहाँ पे एक्टिविटी क्या हो रही है? स्लोली हो रही है, नॉट फास्ट. देन क्रेटर, कैलडेरा, सिंडर, ये मेरे कहते हैं सारे डिप्रेशन टाइप ही होते हैं. पर डिफरेंस क्या है इनमें? क्रेटर में क्या है? बेसिकली एक नॉर्मल डिप्रेशन क्रिएट है जिसका सेंटर कनेक्टेड है वेंट से मैग्मा चेंबर. तो यहाँ पे अब क्रेटर लेक्स भी फॉर्म हो रही है, कुछ मीटियोराइट से भी क्रिएट हो रही है. तो लोनार लेक महाराष्ट्र में फॉर्म ड्यू टू मीटियोर. लार्जेस्ट क्रेटर लेक लेक टोबा इंडोनेशिया में. देन वी हैव सिंडर, सेमी है, इन्वर्टेड कोन है. पर यहाँ पे हमें क्या मिलेंगे? इन्वर्टेड सॉरी रॉक फ्रैगमेंट्स मिलेंगे, ओवल शेप होते हैं. कैलडेरा के केस में क्या है? मैग्मा चेंबर का सारा मैग्मा खत्म हो गया, तो अल्टीमेटली क्या आएगा? चॉपर सर्फेस में जो रॉक्स है वो कलेप्स कर जाएंगे. तो हमें क्या दिखेगा? सेंटर में रॉक्स, पर उसके आसपास क्या गैप दिख रहा है, तो उसको हम बोलते हैं कैलडेरा. तो लार्ज शेप हम सिंडर कोन्स भी बोल सकते हैं. ये डिफरेंस है बेसिकली. अब अभी याद रहेंगे सिंडर, कैलडेरा, क्रेटर. हॉटस्पॉट वोल्केनिज्म सिंपली याद रखना है, सोर्स ऑफ मैग्मा दो होते हैं, एक तो एस्थेनोस्फीयर से आ रहे, कोर मेंटल बाउंड्री. हॉटस्पॉट वोल्केनोस के अर्थ के सर्फेस पे कुछ फिक्स स्पॉट्स है जहाँ पे मैग्मा निकल रहा है, और वो मैग्मा कहाँ से आ रहा है? कोर मेंटल बाउंड्री. और इसकी वजह से लैंडफॉर्म्स क्या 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 क्रिएट हो रही है? अब सर्फेस पे अगर मैग्मा है तो माउंटेन्स क्रिएट कर सकता है, प्लेटू क्रिएट कर सकता है, प्लेन्स क्रिएट कर सकता है, या फिर अर्थ के क्रस्ट में थोड़ी सी अपलिफ्टिंग ला सकता है, सो डोम्स क्रिएट कर सकता है. सो माउंटेन्स क्रिएट कर रहा है, चेन ऑफ माउंटेन्स, बिकॉज प्लेट मूव कर रही है. तो हवाइन एग्जाम्पल है इसका, हवाइन वोल्केनो. प्लेटू क्रिएट कर रहा है, बेसिक एग्जाम्पल डेक्कन प्लेटू, राइट. तो कुछ इंपॉर्टेंट हॉटस्पॉट जो है, एक तो आइसलैंडिक हॉटस्पॉट, अफार हॉटस्पॉट, बेसिकली सारे यूजली कहाँ पे हो रहे हैं? जो हॉटस्पॉट जो प्रेजेंट है वो इंटीरियर ऑफ द प्लेट में प्रेजेंट है, पर कुछ हमें प्लेट के बाउंड्री पे भी मिल रहे हैं, मार्जिन पे जहाँ डाइवर्जेंट हो रही है. वो कौन से? आइसलैंड एंड अफार हॉटस्पॉट. देन फिनोमेना हॉटस्पॉट गीजर्स, हॉट वाटर स्प्रिंग में क्या? सिंपली वाटर बॉडी कनेक्टेड टू हॉट रॉक्स, तो वाटर वार्म हो रहा है, दैट इज हॉट वाटर स्प्रिंग्स. गीजर्स कह रहे हैं वाटर इतना ज्यादा वार्म हो रहा है कि वाटर इज कमिंग आउट एट दी विथ फोर्स, सो इट इज लीडिंग टू फॉर्मेशन ऑफ फाउंटेन्स, दैट इज गीजर्स. देन हॉट वाटर स्प्रिंग कलरफुल हमें देखते हैं, क्यों? प्रेजेंस ऑफ ऑर्गेनिज्म साइनोबैक्टीरिया. गीजर्स क्यों कलरफुल देखते हैं? बिकॉज ऑफ सिलिकेट डिपॉजिट्स. इंडिया में जो डेक्कन ट्रैप फॉर्म है क्यों है? बिकॉज ऑफ रियूनियन हॉटस्पॉट, हॉटस्पॉट वोल्केनो चेन, हवाइन, एलुशियन आइलैंड, रियूनियन आइलैंड्स, चागोस लैकेटिव, हमारा वो
कहते हैं लक्षद्वीप भी ऐसी बना है, रीयूनियन हॉटस्पॉट से, लुइसविले रिज, कैनरीज आइलैंड। इंडिया में कौन से दो वोल्केनो है, बैरन एंड नॉरकंडम। बैरन के एक्टिव है 2017 में, लास्ट टाइम एक्टिव हुआ था। नॉरकंडम के सॉरी नॉरकंडम दिस इज एक्सटिंक्ट, जो बहुत टाइम से इरप्टिंग नहीं हुआ है, पर बैरन के एक्टिव है। ऑलराइट, देन इनके इफेक्ट अगर हम देखें पॉजिटिविटी के, इट इज क्रिएटिंग न्यू लैंडफॉर्म्स। अभी देखिए आइलैंड वोल्केनो माउंटेन्स, वोल्केनो ने इकोनॉमिकली मिनरल्स ला रही है, जियो थर्मल एनर्जी, पुगा वैली, मणिकरण, हिमाचल प्रदेश पुगा वैली का लद्दाख में, ध्यान रखना यहाँ पे हम जियो थर्मल एनर्जी प्रोजेक्ट लेके आ रहे हैं पुगा वैली लद्दाख में। ऑलराइट, देन इट इज क्रिएटिंग सॉइल, ब्लैक सॉइल विच इज फेमस फॉर कॉटन, ऑब्वियसली इससे एग्रीकल्चर डिपेंडेंट है। स्प्रिंग्स एंड गीजर्स टूरिज्म के लिए टैप कर रहे हैं। अमेरिका में एक फेमस एरिया येलोस्टोन नेशनल पार्क। देन सोशली डैमेज कर रहे लाइफ को, इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेज, इवन शिफ्टिंग ऑफ सिटीज। पता ना आपको जकार्ता सिटी मूव कर रहे हैं नुसांतरा इंडोनेशिया में, ये भी देखेंगे, ये भी प्लेसेस कराऊंगा आपको, प्लेसेस कौन कौन सी वर्ल्ड की, ताकि करंट अफेयर भी कवर हो जाए। क्लाइमेटिक इफेक्ट, रिलीज ऑफ गैसेस, इट में कॉज डिक्रीजिंग टेम्परेचर और इंक्रीजिंग टेम्परेचर, कुछ भी हो सकता है वोल्केनो केस में। जैसे अना करकटाओ वोल्केनिक इरप्शन होता है 1883 में, उसमें टेम्परेचर डिक्लाइन हुआ था। All right, then it is releases various compounds like pyroclastic debris, volcanic bombs, ash and dust, lava, and even gases. ध्यान रखना gases UPSC पूछ चुकी है, कौन कौन सी gases, fumaroles, gas plus dust का combination, sulfur torus जिसमें sulfur present होता है, hydrochloric acid, ammonium chloride, sulfur dioxide, carbon dioxide, hydrogen, nitrogen, H2S, hydrogen sulfide, carbon monoxide, ये gases याद रखना, and hydrogen sorry nitrous oxide and sulfur dioxide, ये क्या create करते हैं, acid rain, and also causing depletion of ozone because chlorine release हो रहा है hydrochloric acid, right? And even small scale extinction, तो कुछ लोग मर भी रहे हैं, कुछ organisms, all right. India में no active volcano, Himalaya में barren, Norcondom active, extinct, Lakshadweep island, Mid-Oceanic ridges, Chagos lapidary ridge भी बोलते हैं, all right. Then volcanic eruption on the basis of intensity, Hawaiian, silent type, फिर Strombolian, फिर Vulcanian, फिर Plinian and Pelian, ये density wise है, Hawaiian, Strombolian, Vulcanian, Plinian and Pelian, alright, ये हमने करा था, then हमने theories पढ़ी थी, theories crux देख लेते जल्दी से, इनका एम क्या था, टू एक्सप्लेन द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ओशन एंड कॉन्टिनेंट्स। सो फर्स्ट थ्योरी वाज सीडीटी, उसने कहा था पैंजिया था स्प्रेड इनटू लॉरेशिया, गोंडवानालैंड, पैंथरा से सराउंडेड था, राइट, कब हुआ, 200 मिलियन ईयर्स अगो, मेसोजोइक पीरियड, इसके से प्रेजेंट डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लैंड्स और कॉन्टिनेंट्स एंड ओशंस हुए। सो व्हाट आर द फोर्सेस, पोल फ्लिंग फोर्स, टाइडल फोर्स, पोल फ्लिंग फोर्सेस ड्यू टू रोटेशन ऑफ द अर्थ, एविडेंस क्या दिया, जिक्स ऑफ इट, साउथ अमेरिका, अफ्रीका का रॉक्स, जियोलॉजिकल रॉक्स ऑफ सी अक्रॉस द ओशन, अफ्रीका and this part, South America wala part, then mountains, Appalachian mountains, Scandinavian mountains, ya phir Hercynian and Caledonian mountains bhi hai. Fossils ka example diya, trilite sedimentary deposition by this glaciers, kahan pe, pure Gondwana wale areas mein. Tracer deposits, hume gold mila Ghana mein, aur uska source Brazil mein, right? Aur fossils ke kya examples se ye the, ek to लेमोरिया वाला एरिया है जो अफ्रीका, इंडिया, मेडागास्कर में है। देन वी हैव लिस्ट्रोसोरस, अफ्रीका, मेडागास्कर, इंडिया, अंटार्कटिका, ग्लोसोपोटोरिस सब में मिल रहा है। देन मिजोसोरस फ्रेश वाटर वाले थे, साउथ अमेरिका, अफ्रीका। देन सिनोगेथस साउथ अमेरिका, अफ्रीका, ये ध्यान रखो, ये एविडेंसेस थे। देन वी हैव देन, पर ये फोर्सेस सफिशिएंट नहीं थे, सो न्यू फोर्स केम, कन्वेक्शन करंट थ्योरी, आर्थर होम्स ने, राइट, सो इट सेड इट इज कॉजिंग द मूवमेंट ऑफ द क्रस्ट। देन वर्ल्ड वॉर टू के बाद कुछ हमें डिस्कवरी हुई थी, क्या क्या डिस्कवरी हुई वर्ल्ड वॉर टू के बाद, क्या क्या वोल्केनिक इरप्शन, एक मेडोशानिक रिजेस मिल रहे हैं उसके कारण वोल्केनिक इरप्शन, मेडोशानिक रिजेस की इक्विडिस्टेंस पे क्या है, सिमिलर टाइप ऑफ रॉक्स, ओशियनिक क्रस्ट यंग है, ओशन सेडिमेंट्स थिन है,
मेडोशानिक रिजेस में शैलो अर्थक्वेक हो रहे हैं एंड ट्रेंचेस फॉर्म हो रहे हैं जहाँ पे डीप सीटेड अर्थक्वेक। तो ये डिस्कवरी हुई थी, तो इसको एक्सप्लेन करने के लिए न्यू थ्योरी है सी फ्लोर स्प्रेडिंग। उसने क्या एविडेंस दिया था? पेलियो मैग्नेटिज्म का, ये कॉन्सेप्ट था। पेलियो मैग्नेटिज्म वही रॉक मेडोशानिक रिजेस के अराउंड जो रॉक्स है, तो रॉक्स एट इक्विडिस्टेंस आर शोइंग द सिमिलर काइंड ऑफ मैग्नेटिक प्रॉपर्टी। और पेलियो रॉक्स मैग्नेटिक प्रॉपर्टी कब शो करते हैं? व्हेन दे आर हीटेड अबव क्यूरी टेम्परेचर। सो रॉक्स के जो मिनरल्स होते हैं दे विल अलाइन टुवर्ड्स द प्रेजेंट मैग्नेटिक फील्ड। तो हमें कैसे रॉक्स मिले? नॉर्मल पोलैरिटी, रिवर्स पोलैरिटी, नॉर्मल पोलैरिटी, रिवर्स पोलैरिटी, ये क्या शो करे? पास्ट में एक तो मैग्नेटिक रिवर्सल्स हुए हैं, साथ में क्या शो करे कि ये वाले जो रॉक्स फॉर्म हुए थे कब फॉर्म हुए थे? जब इस डायरेक्शन वाले मैग्नेटिक फील्ड थी, तो एज हमें पता चल गई। फिर यहाँ पे रिवर्स हुई, तो मतलब मैग्नेटिक रिवर्सल हुई, हमें पता है कब हुई थी, तो हम बता सकते हैं इसकी एज क्या हुई थी। सो दिस इज शोइंग दैट सी फ्लोर इज स्प्रेडिंग, ये ओल्डर रॉक्स, ये यंगर रॉक्स। और ओल्डर रॉक्स कहाँ डिस्ट्रॉय हो रहे हैं? ट्रेंचेस पे। और जो सेडिमेंट्स थे थिक थिन क्यों हुए सेडिमेंट्स? बिकॉज जो अगर सेडिमेंट्स एक्यूमुलेट भी हो रहे हैं ओशन सर्फेस पे, वो भी ट्रेंचेस में जाके डिस्ट्रॉय हो रहे हैं। ऑलराइट, देन केम द लास्ट थ्योरी, प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी। टेक्टोनिक थ्योरी का यूनिफाइंग थ्योरी है, इसने पुरानी थ्योरी सब थ्योरीज का कुछ ना कुछ यूज किया। कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट का, की ड्रिफ्टिंग ऑफ कॉन्टिनेंट्स, कन्वेक्शन करंट थ्योरी एज अ फोर्स यूज किया, सी फ्लो स्प्रेडिंग, दैट सी फ्लो स्प्रेडिंग एंड पेलियोमैग्नेटिज्म। और फिर खुद का कॉन्सेप्ट दिया प्लेट्स, प्लेट्स का लिथोस्फेरिक स्लैब है जिसको डिवाइड कर दिया, इट इज ब्रोकन पार्ट्स जिसको बोलते हैं प्लेट्स। तो ये प्लेट्स मूव कर रहे हैं किस फोर्स की वजह से? कन्वेक्शन करंट एंड इनकी इंट्रैक्शन की वजह से। थ्री टाइप ऑफ इंट्रैक्शन, कन्वर्जन, डाइवर्जन, ट्रांसफॉर्म। एंड इनकी इंट्रैक्शन की वजह से वेरियस टाइप ऑफ इंट्रैक्शन वेरियस फिनोमेना एक्सप्लेन कर रहे हैं, वोल्केनो फॉर्मेशन, अर्थक्वेक, माउंटेन्स, ट्रेंचेस फॉर्मेशन। ठीक, ये प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी। तो थ्री टाइप्स ऑफ इंट्रैक्शन हमने की थी, प्लेट्स की बाउंड्रीज देख लेना, आई होप आपने देख लिया प्लेट्स, 7 मेजर प्लेट्स, 20 माइनर प्लेट्स। तो मेजर प्लेट्स तो आपको याद रहेगी, माइनर ध्यान रखना, एक यहाँ पे जॉन डी फुका प्लेट है, कोकोस प्लेट, कैरिबियन प्लेट, नास्का प्लेट, यहाँ पे स्कॉशिया प्लेट, अरेबियन प्लेट, फिलिपींस प्लेट। देन यहाँ पे जो यूरेशियन प्लेट का जो एक पार्ट है जिसको हम बोलते हैं सुंडा प्लेट, है यूरेशियन प्लेट का ही पार्ट। तो ये छोटी छोटी प्लेट्स याद करना। एंड ऑब्वियसली कहाँ पे क्या, जो येलो वाले वो सारी क्या है? कन्वर्जेंट बाउंड्रीज। बाकी हर जगह के डाइवर्जेंट। ट्रांसफॉर्म से भी एक ही जगह हमने शो किया, सैन एंड्रियास फॉल्ट वाला। हाँ, कैरोलिन प्लेट आल्सो बिटवीन फिलिपिन एंड इंडियन प्लेट, फुजी प्लेट भी वहां पे, यहाँ पे कैरोलिन प्लेट एंड फुजी प्लेट। देन प्लेट्स मूव कर रही है, तो स्लोएस्ट किसकी मूवमेंट है? आर्कटिक रिज की। फास्टेस्ट किसके? ईस्ट पैसिफिक राइस। ईस्ट पैसिफिक राइस का है यहाँ पे, ये पैसिफिक ओशन है, तो यहाँ पे ईस्ट पैसिफिक राइस है, आर्कटिक रिज यहाँ पे, आर्कटिक ओशन, तो फास्टेस्ट आर्कटिक रिज। ऑलराइट, देन वी हैव इंट्रैक्शंस। पीटीटी को सपोर्ट कौन कौन से एविडेंस है? पेलियो मैग्नेटिज्म, यंग एज ऑफ ओशन फ्लोर, ग्रेविटेशन एनोमली, अर्थक्वेक एंड वोल्केनोस। देन वी हैव कन्वर्जेंट बाउंड्री इंट्रैक्शंस, ओशनिक कन्वर्जेंस जिससे हम एक्सप्लेन करते हैं आइलैंड आर्क्स जो वोल्केनिक है, ट्रेंचेस, डीपेस्ट अर्थक्वेक हो रहे हैं वहाँ पे, अर्थक्वेक डीप सीटेड एंड इवन डीपेस्ट ट्रेंचेस फॉर्म हो रहे हैं। राइट, कहाँ कहाँ पे फॉर्म हो रहे हैं? लेसर एंटलीज, साउथ अमेरिका, कैरिबियन प्लेट, पनामा इस्थमस, पास में था पैसिफिक, कैरिबियन, साउथ अमेरिकन प्लेट में इन्वॉल्वमेंट थी, पैसिफिक, कैरिबियन, साउथ अमेरिकन प्लेट, इंडोनेशिया, इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट एंड सुंडा प्लेट, फिलिपिन प्लेट, सुंडा प्लेट, देन यू हैव जापान, यूरेशियन प्लेट, फिलिपिन प्लेट एंड पैसिफिक प्लेट, इससे फॉर्म हो रहा है। राइट, देन ट्रांसफॉर्म बाउंड्री हमें पता है यहाँ पे है जो आंधी फुका प्लेट वाला, और यू कैन से सैन एंड्रियास फॉल्ट। देन वी हैव, अब ट्रांसफॉर्म एक और बन चुकी है, ग्रेटर एंटलीज बिटवीन नॉर्थ अमेरिकन एंड कैरिबियन प्लेट, पहले ये क्या थी? कन्वर्जन बाउंड्री थी। एंड वहाँ पे ट्रेंच कौन सा है? प्यूर्टो रिको ट्रेंच, यहाँ पे जावा ट्रेंच, मरियाना ट्रेंच, डीपेस्ट ट्रेंच वर्ल्ड का, एंड जापान की ईस्ट पे रुकू ट्रेंच, मरियाना ट्रेंच, डीपेस्ट ट्रेंच। देन वी हैव, ये तो है, ओशन कॉन्टिनेंट कन्वर्जेंस, उसमें कॉन्टिनेंटल आर्क्स बन रहे हैं जिसको बोलते हैं कॉर्डिलेरियन कन्वर्जेंस।
या कॉर्डिलेरा माउंटेन सिस्टम को बोलते हैं। यहाँ पे ट्रेंचेस है पर नॉट एज डीप एज ओशन ओशन क्रेवेसेस, ध्यान रखना। इक्रीशनरी वेज क्रिएट हो रहे हैं विच इज कॉजिंग क्रिस्टल शॉर्टनिंग। फोल्डेड माउंटेन्स क्रिएट हो रहे हैं अर्थक्वेक वोल्केनो। कहाँ कहाँ पे? रॉकीज एंडीज। रॉकीज में कौन कौन इन्वॉल्व है? पैसिफिक प्लेट, जुआंटी फुका प्लेट एंड नॉर्थ अमेरिकन प्लेट। इन केस ऑफ एंडीज कौन कौन सी है? नास्का प्लेट, साउथ अमेरिकन प्लेट। यहाँ पे कोकोज है ना, इस तरह नीचे नास्का थी। ट्रेंच क्रिएट हो रही है पेरू चिली ट्रेंच। और जो एक क्रिएशनरी वेज है उसको क्या बोलते हैं? वेस्ट चिलियन कोस्ट रेंज। और इसी में क्या है? मोस्ट एक्टिव हाईएस्ट एक्टिव वोल्केनो। हाईएस्ट मींस हाईएस्ट हाइट पे वोल्केनो जो क्रिएट हो रहा है बोलते हैं ओजोस डेल सलाटो। और वैसे वर्ल्ड का और इकन से सोलर सिस्टम का हाईएस्ट वोल्केनो कौन सा है? ओलंपस मार्स में, राइट। एंड हाईएस्ट पीक आउटसाइड हिमालय कौन सी है? माउंट अकानकागुआ। और इकन से हाईएस्ट पीक इन द वेस्टर्न हेमिस्फीयर, ये क्या? एक्सटिंक्ट वोल्केनो। कॉन्टिनेंट कन्वर्जेंस हिमालयन कन्वर्जेंस बोलते हैं, टू फेजेस में होते हैं। जहाँ पे कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट मीट करते हैं उससे बोलते हैं सुचर जोन, ठीक। देन यहाँ पे डीफोसाई अर्थक्वेक वोल्केनिक एक्टिविटी फर्स्ट फेज में हो रही है, सेकंड फेज में नहीं हो रही। सेकंड फेज में क्या हो रही है? सिर्फ हॉट स्प्रिंग गीजर्स, पर प्रॉपर वोल्केनिक इरप्शन नहीं दिखेगी आपको। एग्जाम्पल्स फोल्डेड माउंटेन्स के, ओल्ड फोल्डेड माउंटेन्स कौन से? एप्लेचियन यूराल। यंग कौन से है? एल्प्स एटलस हिमालयस। ये तो हो गए कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट कन्वर्जेंस। ऐसी और भी है रॉकीज एंड एंडीज, ये किससे बने? ओशन कॉन्टिनेंट कन्वर्जेंस। तो एल्पाइन यंग माउंटेन्स को हम क्या बोलते हैं? एल्पाइन माउंटेन्स। कभी अगर कीवर्ड क्या एल्पाइन लिखा होता है, राइट। इनकी फीचर क्या? दे आर रगेड रिलीफ, रगेड रिलीफ है, स्मूथ नहीं है, हाई हाइट है, इनके हाई कोनिकल पीक्स है। कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट कन्वर्जेंस टू फेजेस में, ओशन कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट, राइट। तो इसी का एग्जाम्पल टर्की है। यहाँ पे अफ्रीका मेडिटेरेनियन यूरेशियन, यूरेशियन में माउंटेन्स कौन से क्रिएट हुए? एल्प्स, अफ्रीका में एटलस, और यही अर्थक्वेक कॉज कर दिया टर्की वाला, राइट। देन वी सॉ द एग्जाम्पल ऑफ अफ्रीकन रिफ्ट वैली। अफ्रीकन रिफ्ट वैली क्या? बेसिकली थ्री प्लेट्स की वजह से अफ्रीकन प्लेट क्या थी? पूरी थी, इट वॉज स्प्लिट इनटू टू पार्ट्स, सोमाली प्लेट एंड अफ्रीकन। अब वेस्टर्न पार्ट को न्यूबियन प्लेट भी बोलते हैं। यहाँ पे अरेबियन प्लेट, तो ट्राई जंक्शन क्रिएट हो रहा है यहाँ पे। जो ट्राई जंक्शन जहाँ पे क्रिएट हो रहा है वहाँ पे क्या हॉटस्पॉट है जिसको बोलते हैं अफार ट्राई जंक्शन, अफार हॉटस्पॉट, राइट। इसी एरिया में क्या है? गल्फ ऑफ एडेन, राइट। ये रेड सी एरिया, रेड सी। तो बेसिकली जो रेफ्ट वैली है, जो स्प्लिटिंग ऑफ प्लेट इज टेकिंग प्लेस, कहाँ से स्टार्ट हो रही है? रेड सी रीजन, इसराइल के साथ जॉर्डन रिवर, देन रेड सी, देन अफ्रीका में, राइट। जॉर्डन रिवर, रेड सी, गल्फ ऑफ, ये गल्फ ऑफ अकाबा है, दिस इज गल्फ ऑफ अकाबा, रेड सी, गल्फ ऑफ एडन, अफार, ईस्टर्न अफ्रीका। तो जो ईस्टर्न अफ्रीका है देखो उसमें कौन कौन सी लेक्स फॉर्म हो रही है, बिकॉज जो गैप्स क्रिएट हो रहे हैं प्लेट्स में वाटर फिल हो रहा है, तो कुछ लेक्स फॉर्म हो रही है। कौन कौन सी? लेक टंगनिका, टेंजेनिया भी बोलते हैं, लेक टेंजेनिया, तो टेंजेनिया कंट्री है, लेक विक्टोरिया, लेक मलावी, ये ध्यान रखना। ओके, दिस इज, देन हमने रॉक्स पढ़े थे, राइट। सो इन केस ऑफ रॉक्स हमने क्या पढ़ा है? थ्री टाइप्स ऑफ रॉक्स लिखा है इसका। ओके, इग्नियस रॉक्स प्राइमरी रॉक्स होते हैं, दे हैव नो फॉसिल्स, नॉन स्ट्रेटिफाइड, क्रिस्टलाइज सिंपली। अगर वो स्लो कूल डाउन हो रहे हैं तो क्या होगा? लार्ज मिनरल ग्रेन्स वुड बी लार्ज। अगर सडन कूलिंग हो रही है, स्मॉल एंड स्मूथ ग्रेन्स। एग्जाम्पल्स याद करने हैं, ग्रेनाइट, कबारो, पेगमेटाइट, बसाल्ट, वोल्केनिक ब्रेशिया, टफ। सेडिमेंटरी रॉक्स सिंपली एक्यूमुलेशन ऑफ सेडिमेंट्स, कॉम्पैक्शन हो रही है एंड फॉर्मेशन ऑफ सेडिमेंटरी रॉक्स। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं लिथिफिकेशन, राइट। डिपेंड करता है सेडिमेंटरी रॉक्स की मोड ऑफ फॉर्मेशन, मैकेनिकली सिंपली फोर्स लगा रहे हो, प्रेशर लगा रहे हो, सैंडस्टोन, कॉन्ग्लोमरेट, लाइमस्टोन, शेल, लॉयस। ऑर्गेनिकली फॉर्म गीजराइट, चॉक, लाइमस्टोन, कोल। केमिकली इन फॉर्म शर्ट, लाइमस्टोन, हैलाइट, पोटाश। मेटामॉर्फिक रॉक्स इसमें कर रहे हैं सिंपली यू आर चेंजिंग दी फॉर्म और कंपोजिशन ऑफ रॉक्स, इंटरनल चेंजेस हो रहे, एक्सटर्नली इतने नहीं दिख रहे, थ्रू प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर। इसमें हमने क्या देखा था? अगर लेयर्स ऑफ रॉक्स क्रिएट हो रहे हैं उसे बोलते हैं फोलिएशन, लिनिएशन। अगर बैंड ऑफ लेयर्स दिख रही है रॉक्स की उसे बोलते हैं बैंडिंग। एग्जाम्पल इसके न्यूसॉइड, ग्रेनाइट, सेनाइट, स्लेट, शिस्ट, मार्बल, क्वार्टसाइट। देन रॉक साइकिल, ऑलराइट। ग्रेनाइट पे प्रेशर लगा रहे हो तो क्या क्रिएट हो रहा है? मेटामॉर्फिक रॉक, नीस। ग्लेशियल पे प्रेशर, शिस्ट। ग्लेशियल पे हीट, स्लेट,
फिलाइट, सैंडस्टोन से क्वार्टसाइट, कोल से एंडरसाइट ग्रेफाइट, लाइमस्टोन से मार्बल, राइट। देन ये कुछ इंपॉर्टेंट मिनरल्स है जो यूपीएससी पूछ रही है, ये ध्यान रखना, ये पढ़ लेना एक बार, आई होप रिवाइज किया होगा। ऑलराइट, लेट्स स्टार्ट नाउ। अब हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, आज का टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे, राइट। अभी तक कोई डाउट किसी को जितना हमने किया है? ऑलराइट, करें स्टार्ट फिर। लेट्स स्टार्ट विद द टॉपिक। देखो जो ये टॉपिक है ना, जियोमॉर्फिक प्रोसेस, ये टॉपिक ऐसा है जिसपे यूपीएससी क्वेश्चन नहीं पूछ रही। आप देखोगे पास ईयर पेपर लास्ट ऑलमोस्ट 7-8 ईयर्स और यू कैन से ऑलमोस्ट 10 ईयर्स यूपीएससी ने इस पे क्वेश्चन पूछा ही नहीं है। यूपीसी का फेवरेट एरिया है ही नहीं, बिकॉज ये ऑप्शनल केस में आता है, पर स्टिल हमारे सिलेबस का पार्ट है, एनसीईआरटी में मेंशन है, वी विल गो थ्रू इट, पर इसको इतना डिटेल में नहीं पढ़ेंगे हम, जस्ट ओवरव्यू लेंगे हम इन केस यूपीसी विल आस्क क्वेश्चन, ताकि हम थोड़ा बहुत सॉल्व करने की कैपेबिलिटी में हो, कैपेसिटी में, राइट। ऑलराइट, सो लेट्स स्टार्ट। देखो जो अर्थ में है, टू फोर्सेस आर टेकिंग प्लेस, एक अर्थ के इनसाइड से फोर्स हो रही है, इंटरनल फोर्स हम बोलते हैं, एक अर्थ के आउटसाइड। अगर सपोज सरफेस है, सो अगर मैं आई एम स्टैंडिंग, तो मुझ पे दो फोर्सेस लग रही है, एक अर्थ के इनसाइड से, एक अर्थ के बाहर से। तो जो अंदर से लग रही है उसको बोलते हैं हम एंडोजेनेटिक, एंडो मीन्स इनसाइड, बाहर से जो लग रही है एक्सोजेनेटिक, एक्सो मीन्स एक्सटर्नल। सो दीज आर द टू फोर्सेस। एनर्जेनेटिक के सोर्सेस क्या रहेंगे, उस एनर्जी की हीट चाहिए, तो वही सेम टाइडल फोर्स, रेडियो एक्टिविटी एंड दोस प्राइमोर्डियल हीट। एक्सोजेनेटिक फोर्सेस को एनर्जी कहाँ से आ रही है, अब अर्थ के सरफेस पे एनर्जी कहाँ से आ रही है, सन से आ रही है, सन एटमॉस्फेयर को हीट अप कर रहा है, सो इट्स सोर्सेस सन, सन्स एनर्जी, और यू कैन से एटमॉस्फेयर एक्सटर्नल के। और ये क्या कर रहे हैं, जो अर्थ, अब देखो इंटरनल फोर्स क्या करेगी, एक लैंड क्रिएट करेगी, एक्सटर्नल फोर्स उसको वेयर डाउन करेगी, उसको ब्रेक करेगी। सो वेयरिंग डाउन ऑफ रिलीफ को हम बोलते हैं ग्रेडेशन प्रोसेस, ग्रेडेशन, ये ध्यान रखना, राइट। सो तो कलेक्टिवली हम बोलते हैं जियोमॉर्फिक प्रोसेस, इट इज डिवाइडेड इनटू टू पार्ट, एंडोजेनेटिक एक्सोजेनेटिक। एक्सोजेनेटिक का सोर्स क्या है, एटमोसफियर, सन एनर्जी, एंडोजेनेटिक का वही प्राइमोर्डियल हीट, रेडियो एक्टिविटी वगैरह। सो एंडोजेनेटिक फोर्सेस के लैंड बिल्डिंग फोर्सेस है, राइट, सोर्सेस हुई रेडियो एक्टिविटी, रोटेशनल, टाइडल फ्रिक्शन, प्राइमोर्डियल हीट, ये एनसीईआरटी में डायरेक्टली लिखी है कीवर्ड्स। ऑलराइट, राइट। तो एंडोजेनेटिक फोर्सेस क्या कर रहे हैं, इट इज कॉजिंग टू टाइप ऑफ मूवमेंट। अगर स्लो मूवमेंट कॉज कर रहे हैं अर्थ के सर्फेस पे, डायट्रोफिज्म, अगर फास्ट मूवमेंट कैटेस्ट्रोफिज्म, हम बोलते हैं ना कैटेस्ट्रॉफी, एकदम से डिजास्टर हो गया, सो दैट इज कैटेस्ट्रोफिज्म, तो फास्ट मूवमेंट। सो अब मूवमेंट कैसे हो रही है, देखो अगर नीचे से फोर्स लग रही है, कैसे कर सकते हो आप एक ब्लॉक को, या तो उसको अपलिफ्ट कर सकते हो, डाउन लिफ्ट। तो अगर आप अपलिफ्ट कर रहे हो, कुछ पोर्शन अपलिफ्ट हो गया, तो क्या क्रिएट कर रहा है, कॉन्टिनेंट्स, राइट। अगर डाउन लिफ्ट हुआ है तो ये डिप्रेशन क्रिएट हो रहा है, क्या क्रिएट करेगा, ओशंस। सो डायस्ट्रोफिज्म में ये क्रिएट हो रहा है, जो स्लो प्रोसेस है, हमें पता नहीं चलता, बहुत धीरे धीरे हो रहा है। ऐसे माउंटेन्स क्रिएट कर सकते हैं, हॉर्स एंड ग्रैबिन ब्लॉक माउंटेन्स, राइट। देन और कैसे फोर्स लगा सकते हैं वो सरफेस पे, दोनों एंड से पुल कर रहा है, तो क्या हो रही है, टेंशनल फोर्स बोलते हैं। तो उसके से क्या हो रहा है, डिप्रेशन क्रिएट हो रहा है, तो हॉर्स एंड ग्रैबन ऐसे फॉर्म होते हैं। अदरवाइज आप क्या करो, दोनों एंड से फोर्स लगा रहे हो, कंप्रेशन, देयर फोर्स फेसिंग टुवर्ड्स ईच अदर, कंप्रेशन फोर्स, तो उसके क्या, फोल्डिंग ऑफ माउंटेन्स, सो इट इज क्रिएटिंग माउंटेन्स। सो अगर कॉन्टिनेंट्स बिल्ड हो रहे हैं, तो हम टर्म यूज करते हैं एपेरियोजेनी। अगर माउंटेन्स फॉर्म हो रहे हैं, तो हम टर्म यूज करते हैं ओरोजेनी। ये कुछ टेक्निकल टर्म है, ध्यान रखना। कॉन्टिनेंट्स फॉर्म हो रहे हैं, एपेरोजेनी प्रोसेस,
माउंटेन्स फॉर्म हो रहे हैं, ओरोजेनी प्रोसेस, राइट। देन कैटेस्ट्रोफ, तो वो डायस्ट्रोफिज्म का पार्ट है। कैटेस्ट्रोफिज्म में कहते हैं सडन मूवमेंट, सडन मूवमेंट क्या हो रही है, अर्थक्वेक, वोल्केनो, एंड वी हैव ऑलरेडी सीन। ऑलराइट, देन एक और टर्म आती है डिन्यूट, डिन्यूटेशन मीन्स स्ट्रिप ऑफ, रिमूव करना, अनकवर, या न्यूट, न्यूट इसी में आ गया, राइट। ओके, सो डायस्ट्रोफिज्म क्या कॉज कर रहा है, स्लो मूवमेंट, इट एलिवेट और बिल्ड्स अप द अर्थ क्रस्ट, कॉजेस फॉल्टिंग और फ्रैक्चरिंग। देखो अगर अर्थ के सतह हल्का से क्रैक्स आ रहे हैं उसको फ्रैक्चर बोलते हैं, पर अगर ज्यादा गैप क्रिएट हो गया और हमें कैसे दिख रहा है, सरफेस ऐसे दिख रहा है कि गैप क्रिएट हो गया, इसको बोलते हैं फॉल्ट्स, राइट। ओके, और डायस्ट्रोफिज्म क्या हो रहा है, अब बिकॉज सर्फेस से कॉन्टिन्यूसली हीट आ रही है, तो वो क्या करेगी, जो रॉक्स है उसको क्या करेगी, टेम्परेचर चेंज करेगी उसका, जो रॉक्स है वो कन्वर्ट हो जाएंगे किसमें, मेटामॉर्फिक रॉक्स में। माउंटेन्स ओरोजेनी प्रोसेस, कॉन्टिनेंट बिल्डिंग एपेरोजेनी प्रोसेस, अर्थक्वेक, प्लेट टेक्टोनिक्स, कैटास्ट्रोफिज्म, सडन मूवमेंट। तो ये सब क्या है, एग्जांपल ऑफ एंडोजेनेटिक। देन वी हैव एक्सोजेनेटिक, जो अब एक्सोजेनेटिक जो लैंड क्रिएट कर दिया वो क्या करेगा, वेरियस एजेंट्स के थ्रू, एजेंट्स क्या, जैसे वाटर, ग्लेशियर्स, विंड, ये सब क्या कर रहे हैं, जो लैंडफॉर्म क्रिएट हुआ है उसको डिस्ट्रॉय करेंगे, तो इट विल कॉज वेरिंग डाउन, लैंड वेरिंग फोर्स, एक्सोजेनेटिक सोर्सेस क्या है, एनर्जी, एटमॉस्फेयर, सन, या फिर ग्रेडियंट। ग्रेडियंट मींस बेसिकली आपने स्लोप क्रिएट कर दिया तो क्या है, ग्रेविटी फोर्स लग रही है, तो ग्रेविटी क्या करेगी, उस ऑब्जेक्ट को पुल डाउन करेगी। सो ग्रेविटी फोर्स या फिर सन, तो ग्रेडियंट कैसे क्रिएट हो गया, टेक्टोनिक फैक्टर से। अगर टेक्टोनिक याद करो, अर्थक्वेक, टेक्टोनिक मूवमेंट हो रही है, लैंड अपलिफ्टमेंट हो रही है, सो एक लैंड स्ट्रक्चर क्रिएट कर दिया तो ग्रेविटी की वजह से मूव करेगा, राइट। सो वेरियस डेन्यूटेशनल प्रोसेस से, एक्सोजेनेटिक प्रोसेस कौन कौन से होते हैं, वेदरिंग, मास मूवमेंट, इरोशन, ट्रांसपोर्टेशन। वेदरिंग के लिए कौन कौन सी फोर्सेज रिस्पॉन्सिबल है, ग्रेविटेशनल फोर्स, मॉलिकुलर स्ट्रेस, केमिकल एक्शन। मास मूवमेंट के लिए ग्रेविटेशनल फोर्स, इरोशन ट्रांसपोर्टेशन के लिए काइनेटिक एनर्जी, मूवमेंट के लिए काइनेटिक एनर्जी ही चाहिए आपको, बस ये ध्यान रखना। सो स्ट्रेस क्या होता है, स्ट्रेस इज सिंपली, देखो एक ऑब्जेक्ट है उस पर आप फोर्स लगा रहे हो, दैट इज स्ट्रेस, और टेक्निकल टर्म में फोर्स अप्लाइड पर यूनिट एरिया, एक पर यूनिट एरिया में कितनी फोर्स लगा रहे हो, राइट। अब इसके टाइप्स देखो स्ट्रेस के, अगर देखो सिर्फ फेस ऑफ द रॉक पे लग रहा है, सिर्फ फेस ऑफ द रॉक, तो उसको बोलते हैं हम शियर रॉक, शियर स्ट्रेस, सॉरी शियर स्ट्रेस, राइट। ये टर्म ध्यान रखना, इससे क्या करेगा, सिर्फ उस रॉक के एजेस वगैरह में चेंजेस करेगा तो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट ही कॉज करेगा। देन विद इन दैट रॉक, उसके मॉलिक्यूल्स पे, जो जिस ग्रेन से बना हुआ है उस पे फोर्स लग रही है, तो उसको हम बोलते हैं मॉलिक्यूलर स्ट्रेस। और वो कैसे कॉज हो रही है, बाय क्रिस्टलाइजेशन एंड मेल्टिंग, टेम्परेचर इंक्रीज करो, वही मेटामॉर्फिक प्रोसेस जहाँ पे आप टेम्परेचर प्रेशर चेंज करो और क्या हो रहा है, इंटरनल ग्रेन्स में चेंजेस आ रहे हैं फॉर्म कंपोजिशन, उसे बोलते हैं मॉलिक्यूलर स्ट्रेस। देन विद इन मॉलिक्यूल्स ऑल्सो, हमें जैसे कार्बन से बना हुआ है, कार्बन कार्बन, वहाँ पे इलेक्ट्रिक, वहाँ पे केमिकल बॉन्ड है, तो उनके बॉन्ड इफेक्ट हो रहे हैं, केमिकल बॉन्ड्स, तो उसे हम बोलते हैं केमिकल प्रोसेस, राइट। सो फिजिकल, देखो अब एक रॉक के ऑब्जेक्ट पे दो एक्शन हो रहे हैं, फिजिकल एक्शन हो रहा है, केमिकल एक्शन। फिजिकल एक्शन में क्या हो गया, शियर स्ट्रेस, मॉलिकुलर स्ट्रेस। केमिकल एक्शन हो रहा है, जो केमिकल बॉन्ड्स वो इफेक्ट हो रहे हैं, सो केमिकल स्ट्रेस, राइट। तो केमिकल स्ट्रेस इन्वॉल्व्स लूजनिंग ऑफ बॉन्ड्स, ऑलराइट। सो इन सब स्ट्रेस की वजह से क्या हो रहा है, इट कॉजेस ऑल दिस थिंग्स, वेदरिंग, मास मूवमेंट, इरोशन, ट्रांसपोर्टेशन, ऑलराइट, ये ध्यान रहेगा आपको। ओके, अब जियोमॉर्फिक प्रोसेस, जियोमॉर्फिक प्रोसेस किस पे डिपेंड करता है, वेरियस फैक्टर्स पे। देखो जियोमॉर्फिक प्रोसेस है कि बेसिकली एक लैंडफॉर्म है उसको इफेक्ट कर रहा है, किस पे डिपेंड करेगा। अब देखो एक तो जियोमॉर्फिक प्रोसेस की एनर्जी, एनर्जी कहाँ से आ रही है, एटमॉस्फेयर से। तो अगर टेम्परेचर ज्यादा होएगा तो ऑब्वियसली एनर्जी ज्यादा होगी, तो एक्सोजेनेटिक फोर्सेस की इंटेंसिटी ज्यादा होगी, टेम्परेचर पे डिपेंड कर रहा है। देन प्रेसिपिटेशन, वाटर, वाटर के केमिकल एक्शंस को सपोर्ट करता है, कि अगर एक रीजन है वहां पे वाटर प्रेजेंट है तो वाटर भी खुद भी रिएक्ट करेगा रॉक्स के मिनरल्स के साथ, या फिर क्या करेगा रॉक, वाटर क्या अप्लाई कर सकता है, रेनफॉल हो रही है तो क्या करेगा, अगर बहुत प्रेशर से आप, अगर वाटर पाइप है उस प्रेशर से आप क्या कर रहे हो, यू आर बेसिकली थ्रोइंग वाटर ऑन द पीस ऑफ रॉक, सो रॉक विल इन फ्यूचर व्हाट विल हैपन, इट विल स्टार्ट ब्रेकिंग ऑफ,
So this is how temperature and precipitation is taking place, important role. Then even vegetation, what all plants can do? Plants will regulate the microclimate through transpiration and all, that amount of precipitation, temperature process, even through rocks, through its roots, as it will move. Its roots will expand. Whatever rocks it will encounter, it will break those rocks. So vegetation is also playing an important role, but they're playing the important role as indirect factor, not direct. Indirectly, they are controlling temperature, precipitation, and they are affecting geomorphic process. Then, of course, local factor. Aur kis pe depend karega? It will depend on the local factor. Now, suppose there is a landform. We know as we move up altitude-wise, there is decreasing temperature. So altitude is also affecting. Then aspect of the slope, or you can say the slope which is facing the sun. The slope which is facing the sun would be warm as compared to slope which is not. So that is also affecting, right? Then further, wind velocity. With what intensity wind is coming? Precipitation temperature range, right? Then frost penetration. Frost is simply what? Frozen water. So up to what depth water is entering the rock material, and over there if it is frosting. So it will also affect the mass movement, erosion, transpiration, and weathering process. We'll see this in detail in case of physical weathering. Then freezing and thawing frequency, also we'll see it later on right now. Then rate of mass movement weathering, it also depends on the type of rocks. What kind of rock is it? If it is a hard rock, it will resist the action of the geomorphic process, but if it's a weak rock, it will not be able to resist and it will break off. So that type of rock, or you can say structure of the rock, it depends on what all factors? Folding, if rocks are folded, or if already faults are present, orientation, inclination of beds are inclined or straight or vertical, right? If there are some joints present, rocks are present, so joints would be present. So these are the vulnerable areas, joints area. Then hardness and softness of rock, chemical susceptibility, what kind of material has been used to make that rocks, and if suppose the rock is made of iron, so iron on oxidation, it will form iron oxide. So we know it will erode the rock. And permeability, impermeability means basically how much water it can see. One is porous. If it has some pores, that is porous. If rock has some pores where water can accumulate, if these pores are connected, so what is happening? Water will enter and it will be able to move from surface to the end. So this is permeability. Porous rocks are simply, it has pores, but permeability means where pores are connected. So water is able to move from one pore to another pore. That is permeability. So all these factors determine the rate of this thing, mass movement and all. And lastly, we humans, how can we provide humans? Through blasting, various activities, agriculture, we are causing mass movements and other living organisms. All right, so let's, these factors are clear. So let's discuss in detail all these processes. So first process is weathering. Remember, there's an important keyword in case of weathering. It is in situ. In situ means on site, on the site itself. There are two terms, in situ, ex situ. You must have seen this in situ and ex situ in case of that also, environment also. In situ conservation, ex situ conservation. So remember, what is weathering? Weathering is simply rock is present, so that breaking up of rocks. But where that breaking up of rock is taking place? At that site itself, at that place itself. So in situ, and how weathering can take place? Either mechanical disintegration, large size rocks breaks into small size, or there is chemical decomposition. Some chemical reaction has taken place within the rock itself. So this makes the rock peaks and rocks breaks. So through pressure or through chemical action. So this is weathering. Always keep in mind. In situ is the important keyword of this. Right? Okay. Now how weathering can be caused via mechanical forces or chemical forces. So on the basis of this, we divide into three parts. Physical weathering, chemical weathering, and biological weathering. This is how we divide. All right. So physical weathering mein basically forces kaun se involved hoti hai?
एक तो ग्रेविटेशनल फोर्स, ग्रेविटेशनल फोर्स वुड बी रिस्पॉन्सिबल, देन एक्सपेंशनल फोर्स एंड देन वाटर प्रेशर. अब देखो फिजिकल फोर्स में बेसिकली इन क्रक्स में बेसिकली क्रक्स क्या है, यू आर पुटिंग फोर्स प्रेशर. नाउ हाउ प्रेशर कैन बी एक्सर्टेड, फर्स्ट इफ रॉक इज प्रेजेंट ग्रेविटी फोर्स इज एक्सर्टिंग, राइट. अब ग्रेविटी फोर्स कह सकते हैं या तो उस रॉक के ऊपर कोई ओवरलाइंग रॉक है तो ओवरबर्डन प्रेशर तो लोड हो रहा है, या फिर उसके खुद ही ग्रेविटी फोर्स एक्ट करे. सो दैट इज वन ऑफ द फोर्स, फिजिकल फोर्स. सेकेंड इज हाउ एक्सपेंशन विल एक्सर्ट फोर्स. सपोज दिस इज रॉक, इन दी रॉक्स जॉइंट्स जॉइंट्स एरिया वाटर इज एक्यूमुलेटेड एंड वाटर इज हैपनिंग इज फ्रीजिंग. व्हेन वाटर फ्रीजेस इट कन्वर्ट्स इनटू आइस. नाउ अर्लियर दिस मच एरिया वाज टेकन बाय द वाटर, बट व्हेन इट फ्रीजेस इट विल टेक मोर एरिया, सो इट विल एक्सर्ट प्रेशर ऑन द वॉल्स ऑफ द रॉक्स. सो दिस इज हाउ एक्सपेंशन विल कॉज प्रेशर एंड अल्टीमेटली दिस एरिया विल स्टार्ट ब्रेकिंग ऑफ. Even what would happen if some rock is present, if this rock is removed, what would happen? That force which was exerted on the upper parts of the rock, it would be removed. And what would happen? This area will expand. So that is again expansion. So expansion is due to thermal expansion, temperature difference, freezing and thawing of rocks. Thawing means melting. Water, sorry. Freezing and thawing of rocks, of water. Then pressure release. Ultimately, water pressure. Wetting and drying, again water crystals are created. Suppose salts are present, salt will absorb water, it will crystallize and create water salt crystals. Again its size will increase. So wetting and drying of salts, it also affects the amount of force exerted on the walls of the rocks. So these are the forces, physical forces, remember. Also expansion may be due to animal activity. We humans are doing what? We're breaking rocks. All right, so let's have a look at subtypes of physical weathering, unloading and expansion. In this, what is happening? Simply rock was present and we had, this was rock one, this was rock two. So rock two was removed due to some reason. Ultimately, what was happened? Rock one was left. So earlier, rock two was exerting a lot of pressure on rock one. So rock one was being forced to compact or squeeze. But ultimately, now what will happen? Since rock two is removed, its outer layers will start expanding. So when it will expand, what it will look like this. Earlier rock was this, but now its outer layer will start breaking. This whole rock, its outer layer will break. Just look at this diagram. So now what has happened? Outer layer has, rocks has broken up. And now what is happening? These broken layers are falling down. But ultimately large block is still under. Right? So this is unloading and expansion. So what will happen? It will release the vertical pressure. So upper layers of the rock will expand and this will induce disintegration. So through this, what is forming? Exfoliation sheets. So exfoliation is a process. Result, not a process. And it is due to pressure release and temperature also. And NCRT, I mentioned that it is also known as flaking. Right? So when there is unloading of rocks, it forms domes. And when there is thermal expansion, again, exfoliation process will take place and it will form tores. Then the dome is because of pressure release. Tores is formed due to thermal expansion. Again, now what you're doing, temperature changes and expansion. In the hot desert areas, what is happening? Suppose rock is present. It has minerals. What would happen when temperature is increased? These minerals will start expanding within the rock itself. So what will happen? Force would be exerted on the outer layers of the rocks. If force is exerted, again exfoliation process will take place. And what is happening at night time? These expanded rock minerals, they will squeeze down, they will contract. So this alternate warming and cooling down of rocks ultimately leads to exfoliation process. Rocks will break or it will weather down. And we know in desert areas, daytime temperature is around 45 degrees and nighttime temperature falls to 12, 13 degrees or 15 degrees. So this alternate changes in temperature, or you can say diurnal changes in temperature. So this causes alternate expansion and contraction within the rocks. So ultimately rocks will become weak. They will heave and fracturing parallel to the surface. This means parallel and ultimately smooth rounded surfaces. Tores are formed. So tores are formed due to thermal expansion. Same exfoliation is taking place.
डोम्स आर फॉर्म्ड ड्यू टू प्रेशर, जस्ट ये डिफरेंस ध्यान रखना टोर्स एंड डोम्स का. देन फ्रीजिंग थॉइंग एंड फ्रॉस्ट वेजिंग, व्हाट इज दिस, विद इन द रॉक इटसेल्फ इफ देयर इज अ गैप एंड वाटर एंटर्स. सो नाउ व्हाट इज हैपनिंग, डे टाइम वाटर इज इन लिक्विड फॉर्म, बट नाइट टाइम व्हाट विल हैपन, फ्रीजिंग ऑफ दिस वाटर विल टेक प्लेस, इट विल क्रिएट आइस, सो इट विल एक्सपैंड. सो व्हेन इट एक्सपैंड्स व्हाट विल हैपन, इट विल रिक्वायर मोर स्पेस, सो इट विल स्टार्ट एक्सर्टिंग प्रेशर ऑन द इंटरनल वॉल्स ऑफ द रॉक्स. सो अल्टीमेटली this alternate freezing and thawing of water, this will make the rock weak and ultimately rock will break. This is, to is process ko hum kya bolte hain, frost fetching, dhyan rakhna. Then again salt wetting, same process, alternate wetting and drying of salt minerals, salt se kya ho raha hai, hydration, crystallization of salt particles, crystals form ho rahe hain, it will push neighboring grains and ultimately alternate wetting and drying will cause salt weathering. So this EXP means expansion, ये short form, ये term. Then same way, physical force plants, roots क्या करे, roots expand करे, it will break off the rocks. So basically, what are the physical forces involved? Pressure, pressure is creating domes, and process क्या और है, result क्या है, exfoliation. So outer layer, जैसे peeling of onions होता है. Onion कैसे करते हैं, outer layer को peel करते रहते हैं, तभी जाके वी रीच द इनर पार्ट. सो इट्स द सेम एक्सफोलिएशन इज लाइक पीलिंग ऑफ अनियन. देन अगेन टेम्परेचर चेंज की वजह से, देन फ्रीजिंग थॉइंग एंड फ्रॉस्ट फेजिंग, वाटर मतलब ये कोल्डर एरियाज में हो गया, वार्म एरियाज में टेम्परेचर चेंज एंड एक्सपेंशन, राइट, ये प्रेशर वाले एरियाज हो गया अनलोडिंग एक्सपेंशन, देन सॉल्ट वेदरिंग, जहाँ पे सॉल्ट मिल रहे हैं वहाँ पे सॉल्ट वेदरिंग एंड प्लांट्स. सो दीज आर फिजिकल वेदरिंग. देन वी हैव बायोलॉजिकल, हाउ वी ह्यूमंस और एनिमल्स अदर लिविंग ऑर्गेनिजम्स कैन कॉज वेदरिंग. वेदरिंग इज व्हाट, मैकेनिकल डिसइंटीग्रेशन और केमिकल एक्शन. सो हाउ मैकेनिकल डिसइंटीग्रेशन वी कैन डू, दिस प्लांट्स इज डूइंग. How we humans can do anthropogenic, first of all by agriculture activity. Through agriculture we are supplying fertilizers, these are chemicals only. Chemicals will enter the inside the earth and it will cause weathering. Also by agriculture activity we are doing plowing, hal chalana. When we do plow, what we are doing, we are mixing up the upper layer of soil with the lower layer. So what is happening, upper layer which has already air particles, oxygen, this is going downwards, and lower particles, they're coming upwards. So oxygen is moving downwards, and we know oxygen does oxidation. So whatever rocks are present below, so they will be exposed to air, oxygen, and it will cause the oxidation of the rocks. So plowing is important. That's why we are avoiding plowing, and we are going for the solution of mulching. Right? So basically, see how erosion of rocks will take place. We have to expose to chemical action. Chemical action is mainly led by oxygen and water. So through agriculture activity, we are exposing the lower layers of the rocks to oxygen and water. Then also human factors are responsible for what? Like physical factors, you can say blasting. Through this also, infrastructure activities. All these are factors. Then same way, animals, what they are doing, they are digging the holes. So when they dig the holes, they are exposing new surface to oxygen and all air particles. So chemical attacks. Then even plants. When plants and animals die, what do they create? Fossils. So before that, they create humus. So humus releases humic acid. Right? So this causes erosion. Then also carbonic acid is present. They enhance the decay of the rocks. All right, chemical weathering. So chemical weathering के लिए सबसे essential condition, must condition, water and air particles. Air में क्या oxygen, carbon dioxide या water, ये present होने से तभी क्या होएगा, chemical reaction will take place. So different type of chemical weathering is solution. Solution में क्या हो रहा है, basically surface है, water है, तो water क्या करेगा, जो water soluble minerals है surface of the earth पे, उनको अपने साथ carry करेगा और नीचे चले जाएगा और नीचे deposit कर देगा. तो ये क्या कर रहा है, जो सरफेस पे जो मिनरल्स थे दे ऑल गॉट रिमूव्ड, तो केमिकल वेदरिंग हैज टेकन प्लेस एट द सरफेस ऑफ द अर्थ. सो वाटर सॉल्युबल मिनरल्स मूव डाउन टू द लोअर लेयर्स ऑफ द सॉइल.
इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, लीचिंग प्रोसेस। और याद करो लीचिंग प्रोसेस से कौन सी सॉइल क्रिएट होती है, लैटराइट सॉइल। लैटराइट सॉइल इज एसोसिएटेड विद द लैटराइट सॉइल के कंडीशन क्या है, लीचिंग प्रोसेस। तो लीचिंग के लिए क्या चाहिए, वाटर चाहिए, तो हैवी रेनफॉल एंड हैवी और सॉरी हाई टेम्परेचर, ये कंडीशन चाहिए, राइट। दीज आर द कंडीशन विच आर बीइंग रिक्वायर्ड। ऑलराइट, दिस इज सॉल्यूशन प्रोसेस वेयर मिनरल्स डिसॉल्व इन सॉल्वेंट। सॉल्वेंट क्या, वाटर। देन कार्बोनेशन क्या, कार्बोनिक एसिड। बेसिकली वाटर में कार्बन डाइऑक्साइड ऐड कर दो, कार्बोनिक एसिड क्रिएट हो रही है। एंड वी नो कार्बोनिक एसिड टारगेट स्पेशल टाइप ऑफ रॉक्स जिसको बोलते हैं लाइमस्टोन, डोलोमाइट, लाइमस्टोन, डोलोमाइट, इन रॉक्स को पे अटैक कर रहा है कार्बोनिक एसिड और क्या क्रिएट कर रहा है, कार्स्ट लैंडफॉर्म्स, कार्स्ट टोपोग्राफी। सो रिएक्शन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड मिक्स विद वाटर, ये क्या करेगा, इट विल रिएक्ट विद दीज रॉक्स एंड इट विल फॉर्म कार्बोनेट्स, बाइकार्बोनेट्स। देन ह्यूमलेट एसिड रेन, एसिड रेन हम क्रिएट कर रहे हैं, वो भी ऑब्वियसली क्या, इट विल इरोड द रॉक्स। देन हाइड्रेशन, हाइड्रेशन में क्या हो रहा है, बेसिकली रॉक्स है, रॉक्स में वाटर है, सॉरी सॉल्ट्स है, सॉल्ट्स क्या कर रहे, दे आर नॉट, दे आर रिएक्टिंग विद द वाटर एंड विल कॉज केमिकल एडिशन ऑफ वाटर। सो मिनरल्स प्लस वाटर क्या होगा, अब मिनरल्स का साइज इंक्रीज होगा बिकॉज दे हैव एब्जॉर्ब द वाटर, सो इट विल एक्सपैंड, इंक्रीज इन वॉल्यूम एंड वही सेम प्रोसेस जैसे सॉल्ट वेदरिंग हो रहा है। सो दिस प्रोसेस इज हाइड्रेशन, सो ऑब्वियसली इट विल हेल्प इन फिजिकल वेदरिंग बिकॉज एक्सपैंड हो रहा है, विल कॉज फटीग इन रॉक्स, डिसइंटीग्रेशन, राइट, एक्सप्लोरेशन, ग्रैनुलर डिसइंटीग्रेशन। एग्जाम्पल क्या है, पेस्ट क्ले, सॉल्ट्स। लास्ट इज ऑक्सीडेशन वेयर मिनरल ऑफ रॉक्स रिएक्ट विद ऑक्सीजन, दिस इज ऑक्सीडेशन प्रोसेस। तो बेस्ट एग्जाम्पल व्हेन आयरन रिएक्ट्स विद द ऑक्सीजन, रस्टिंग ऑफ आयरन। इसमें एग्जाम्पल वो भी डाल सकते हो, अभी न्यूज में था ना, ये आपका होमवर्क रहेगा, सर्च करना एनवायरमेंट में कि अभी क्या है, जो रॉक्स ऑफ ताजमहल है, दे आर फेसिंग केमिकल वेदरिंग, क्यों? One of the reason is acid rain. Another reason, अगर आप guess कर सकते हो, कोई बता सकते हैं? What is another reason for the erosion of Taj Mahal? Taj Mahal अब white color का था ना, yellowish हो रहा है धीरे धीरे, chemical weathering हो रही है, क्यों हो रही है? Sir, increasing amount of factories. Sorry? Increasing amount of factories around Agra. Okay, basically pollution you can say. It is because of acid rain pollution. So these are the factors जो majorly responsible हैं। तभी उसको हमने क्या कहते हैं, उसके आसपास जितनी industries हैं सारी बंद करा दी। Okay, so this is how UPSC can correlate. Okay, so these are the chemical weathering process. I hope याद रहेंगे, water का solution, कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से कार्बोनेशन, राइट, वाटर की वजह से हाइड्रेशन एंड ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की वजह से ऑक्सीडेशन। सो ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, वाटर की वजह से सोल्यूशन, हाइड्रेशन, ऑक्सीजन से ऑक्सीडेशन, सी ओ टू की वजह से कार्बोनेशन एंड अल्टीमेटली ह्यूमन तो हर जगह रहेगा, एसिड रेन। सो केमिकल वेदरिंग, तो दीज आर इम्पोर्टेंट। ऑलराइट, अब सिग्निफिकेंस ऑफ वेदरिंग, देखो एक तो क्या कर रहे हैं, वेदरिंग क्या कर रहा है, ब्रेक, रॉक्स को ब्रेक कर रहा है। So it aids the erosion. Erosion is nothing, just a movement of rock from one place to another place, and it is done by some agent. Suppose water picks up rock from Chandigarh to Delhi. So that is erosion. Erosion activity. Mass movement ke, movement of rocks down the slope under the influence of gravity. So weathering kya kar raha hai? It aids the erosion mass wasting. Dhyan rakhna, it is not necessary that weathering has to take place before the erosion and mass wasting. Whole piece of slope can also move. It is not necessary that small piece of rock is only has to move down slope. Even whole slope can move down slope. So mass wasting, your mass movement that is taking place, it is not just shown by the rock, but whole slope also. So that way, it is not necessary that whole slope first needs to break into rocks
and then mass wasting will take place. Likewise, erosion also. So it is not a necessary condition. Rather, it aids only. Then it is causing reduction of relief. Height of landform is getting reduced. It may modify the landforms. It is because it will erode the rocks. Ultimately, what will happen? Rocks will erode and it will create the layer of soil. When rocks undergo weathering for millions of years, then soil is created. So it forms the soil. Example, in laterite soil, dekha, pore soil, soils. Okay. It also forms regolith. If there's a soil profile, agar aapko yaad ho, we'll revise it also. So soil has various profile. O, A, B, C, D. Right? Ye various profile hai. Then uske niche broken rocks hote hain. Usko hum kya bolte hain? Regolith. So broken rock layer kaise form hui? Because of weathering only. So it is forming regolith also. And it is forming layers of soil also. Then enriches soil, leaching process. Because what is happening? Leaching upper surface se minerals release away and they are moving towards the lower part. Then it weakens the rocks. Ab soil form ho rahe, tabhi to biodiversity, biomes form hoenge, forest form hoenge, vegetation. Right? Then karst landform, carbonation se karst landform based caves form ho rahe, kahan pe Yugoslavia, and it is source of tourism. Even Meghalaya mein bhi likh sakte ho. Even Meghalaya mein bhi caves hai, wo kya hai? Those are caves for these things. Limestone caves hai. Usko bhi kya kar rahe? They are using it as a tourism purpose. Alright. Then we have next topic, mass movement. Simply, dekho, mass movement kya hota hai? Isme sirf ek hi force responsible hai, gravity. Toh agar koi object hai, it is moving down the slope. Iski definition hai, down slope movement of earth material under the influence of what? Gravity. Simple definition. Downslope movement of rocks due to gravity. Koi agent involved nahi isme. Water, wind, koi. No one is involved. Alright. Ab wohi factors kya aid karenge, kya responsible hai ke mass movement ke liye? Simply, we can think of this is rock. To kis pe depend karenge? Jitni slope ki angle. Steep ya general slope. Moderate slope ya steep slope. Obviously, us steep slope pe jyada gravity force lagegi. Then beach mein koi barriers nahi honi chahiye vegetation. So it is supposed to have no vegetation. Agar water hai, toh water kya karega? It will help in slipping. So precipitation is important. Thin bed of rocks hoenge, toh easily erode hoenge. Thick hoenge, toh unko time lega erode hone mein. Unka weight bhi jaadega. Thin bed of rocks. Faults present of fractures wagera, faults wagera, wo bhi aid karenge. Unconsolidated material means jo material hai, wo loose honi chahiye. They should not be compact. Tightly packed nahi honi chahiye. Human activities hum toh har jagah responsible hai. Disaster also, earthquake, shaking of rocks. Toh kya karenge? It will cause the downslope movements. So these are responsible. So logically bhi aap sochoge, dekho ye sare factors waise hi aapke yaad ho jayenge. Ratte maane ki zarurat nahi hai. Logically sochna. Simply diagram banao aur uske according aapka yaad ho jayega. Simply ye diagram visualize karo bas. Okay, types of mass movement. Three types ke hote hain. Slow, rapid, and landslide. Slow movements jo hamari eyes ko perceptible nahi hai, perceive nahi kar pate. To uske do types hai, creep and solidification. Creep kya hota hai? Aapne dekha hai poles slope pe poles hum lagate hain, par after some time wo dheere dheere tedhe ho jate hain, inclined. Wo kyun hote hain? Because of movement of creep. Creep mein kya ho raha hai? Jo rock soil particles hai. Soil particle hai. What is happening? It is expanding and falling down. Expanding, falling down. Aise move kar raha hai wo. Aur dheere dheere move kar raha hai. Laga lo 1 cm per year. Aise move kar raha hai wo. Right? Wo expanding cooling kyun ho raha hai? Ye basically ye kyun ho raha hai? Uplift kyun hota hai? Raat ko thand hui to uska size increase ho, uplift ho gaya. Fir dopahar ko fir se gir gaya. Fir uplift ho, fir gir gaya. Aise. So this is how. और ये कहाँ हो रहा है? जनरल स्लोप पे हो रहा है. इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर टिल्टिंग ऑफ पोल्स. दिस इज क्रीप. सॉइल क्रीप बोलते हैं. सॉलिफ्लक्शन क्या हो रहा है? देखो टेम्परेट एरियाज में ये ध्यान रखना. टेम्परेट एरिया से मॉइस्ट टेम्परेट एरियाज. पहले एरिया पता होना चाहिए. टेम्परेट एरियाज में क्या है? ऑलरेडी फ्रोजन एरिया. फ्रोजन है. वी कॉल इट एज परमा फ्रॉस्ट. परमानेंट फ्रोजन एरिया. वहां पे क्या हो रहा है?
जब गर्मी आएगी क्या होएगा, अपर लेयर क्या है मेल्ट करगी, तो वाटर बन गया, अपर लेयर मेल्ट करगी, नीचे वाला अभी भी फ्रोजन है. सो व्हाट विल हैपन, जो उस पे सॉइल पार्टिकल्स है तो वो क्या, बिकॉज ऑफ मेल्टिंग ऑफ वाटर, डाउन स्लोप मूवमेंट हमें सॉइल्स की दिखेगी, बहुत धीरे धीरे मूवमेंट, उसको बोलते हैं हम सॉलिफ्लक्शन. ये ध्यान रखना. तो मूवमेंट ऑफ, तो ये क्या है, सॉइल पार्टिकल्स सैचुरेटेड विद वाटर, सो मूवमेंट ऑफ सैचुरेटेड सॉइल या डेब्रिस, दिस इज व्हाट, सिंपली मॉइस्ट, सॉरी सॉलिफ्लक्शन. तो स्लो मूवमेंट सॉलिफ्लक्शन एंड क्रीप. फास्टर मूवमेंट क्या होगी, आपने क्या किया, स्लोप पे फोर्स इंक्रीज कर दी, तो ये वाले फैक्टर्स. तो कैसे फास्टर मूवमेंट हो सकती है, अगर पहली बात वेजिटेशन ना हो, नो वेजिटेशन, राइट, देन वाटर सैचुरेटेड लेयर, तो आपको क्या है प्रेसिपिटेशन करा रहे हो वहां पे, तो एक तो मॉडरेट स्लोप, एक स्टीप स्लोप करा दिया आपने, तो फैक्टर्स चेंज हो रहे हैं. फास्ट मूवमेंट कैसे होगी, स्टीप स्लोप करा दिया आपने, एब्सेंस ऑफ वेजिटेशन एंड रेनफॉल हो रही है. सो अल्टीमेटली व्हाट इज हैपनिंग, अर्थ फ्लो क्या है, वाटर सैचुरेटेड क्ले और सिल्ट्स. अगर स्मॉल साइज, देखो आई होप पता है सॉइल को हम टेक्सचर के बेसिस पे डिवाइड करते हैं, टेक्सचर मीन साइज ऑफ सॉइल पार्टिकल्स. तो अगर बड़ा है, मीडियम, छोटा, ऐसे डिवाइड करते हैं, तो सबसे छोटा होता है वो कौन सा होता है, क्ले, और जो मीडियम साइज वाला सिल्ट, और जो सबसे बड़ा होता है वो सैंडी या कोर्स बोलते हैं. तो जो छोटे वाले सॉइल पार्टिकल्स है सिल्ट एंड क्ले, तो वो वाटर में ऐड हुए एंड दे स्टार्ट मूविंग डाउन द स्लोप, तो ह्यूमिड रीजन जहाँ पे रेनफॉल हो रही है. मड फ्लो में क्या, मड, मिट्टी, तो सैचुरेटेड मड, वहां पे नो वेजिटेशन, हैवी रेनफॉल, एंड दे मूव अलोंग द डेफिनेट चैनल. कि अगर ये है तो डेफिनेट चैनल में ही मूव करेंगे, उसके आसपास नहीं. अर्थ फ्लो क्या, कहीं भी मूव कर सकता है. एवलांच क्या, सिंपली वही, दे मूव अलोंग द डेफिनेट चैनल, नैरो ट्रैक्स. पर इसमें क्या, इसमें जो लुब्रिकेंट था, इंदो केस में जो लुब्रिकेंट था जो स्लिप करने में हेल्प कर रहा है वो वाटर. एवलांच के किस में क्या होता है, लुब्रिकेंट एयर होता है. सो बेसिकली इट लुक्स लाइक दिस स्लोप, ये वाटर पार्ट, ये रॉक पार्टिकल, और बीच में जो लुब्रिकेंट एक्ट कर रहा है वो क्या, एयर पार्टिकल. सो दिस इज, बाकी कंडीशन सेम है, ह्यूमिड एरिया, लैक ऑफ वेजिटेशन, जस्ट एयर एक्ट एज द लुब्रिकेंट, ये ध्यान रखना. तो अर्थ फ्लो, मड फ्लो, एवलांच, देन लास्ट वी हैव लैंडस्लाइड. सबसे फास्टेस्ट मूवमेंट रैपिड है, परसेप्टिबल है, हमें दिखता भी है ये, राइट. तो देखो अब इसमें मूवमेंट कैसे हो रही है, एक रॉक है, राइट, रॉक मूव कर रहा है, तो ये मूव कर रहा है नीचे, कर रहा है रोटेट, कैसे कर रहा है, बैकवर्ड, तो इसको हम बोलते हैं स्लंप, राइट. अगर मूव कर रहा है वो नीचे, स्लाइड कर रहा है, पर विदाउट एनी रोटेशन, इसको बोलते हैं डेब्रिस, विदाउट बैकवर्ड रोटेशन, राइट. अगर वो छोटे रॉक पार्टिकल है डेब्रिस स्लाइड, बड़े तो रॉक स्लाइड. लास्टली वी हैव, एक स्टीप स्लोप है और वो रॉक गिर गया विदाउट अटैचमेंट, जस्ट गिर रहा है, फ्री फॉल, उसको बोलते हैं रॉक फॉल या फ्री फॉल ऑफ रॉक्स. तो ये ध्यान रखना, स्लम्प के, स्लोप के मूव कर रहा है डाउन, डाउन स्लोप बट विद बैकवर्ड रोटेशन. स्लाइड में क्या है, स्लाइडिंग डाउन बट विदाउट बैकवर्ड रोटेशन, ये ध्यान रखना. It looks like this slump, कि पूरा सरफेस ही नीचे मूव करे और हमें कैसे दिखे रोटेशन, इसकी ऐसे दिखे बैकवर्ड. डेब्रिस स्लाइड छोटे छोटे मिटे, मिट्टी वगैरह, रॉक स्लाइड बड़े, राइट, ये ध्यान रखना. लैंडस्लाइड्स, सो दीज आर द थ्री टाइप्स, स्लो, रैपिड, लैंडस्लाइड. अब लैंडस्लाइड इंपॉर्टेंट कहाँ पे आता है, यूपीएससी के लिए मेंस में, यूजली डिजास्टर मैनेजमेंट से लिंक करेगा, या फिर क्वेश्चन राइटली पूछा लैंडस्लाइड का कंपैरिजन करो हिमालयस एंड वेस्टर्न घाट्स. इंडिया में लैंडस्लाइड्स कहाँ हो रहे, हिल एरियाज में हो रहे, हिमालयस नॉर्थ ईस्ट में, उत्तराखंड, हिमाचल चेन के, देन अरावलीस में थोड़ा बहुत, वेस्टर्न घाट्स, देन जो थोड़े माउंटेन्स हैं इनके, ईस्टर्न घाट्स हो गए, छत्तीसगढ़, झारखंड वाले माउंटेन्स, यहीं पर ही हमें मिल रहे हैं लैंडस्लाइड्स मेनली. थोड़ी बहुत लगा लो विंध्या सतपुरा ऑल्सो, पर मेनली हमें यहाँ मिल रहे हैं वेस्टर्न घाट्स एंड हिमालयस मैक्सिमम इंटेंसिटी. तो यूजली जो यूपीएससी ने दो तीन बार क्वेश्चन पूछा, यही पूछा है कि लैंडस्लाइड्स हिमालयस में हो रहे, वेस्टर्न घाट्स में हो रहे, पहले कंपेयर करो कि इनके रीजंस क्या है.
देन क्वेश्चन पूछा है व्हाई देयर मोर लैंडस्लाइड्स इन हिमालयस एज कम्पेयर टू वेस्टर्न घाट्स. तो हिमालयस देखो, अगर आप ध्यान लगाओ हिमालयस में क्या यंग माउंटेन्स है, तो वहां पे क्या अनकंसोलिडेटेड रॉक्स है. एक तो अभी रिसेंटली फॉर्म हुए तो रॉक्स अभी कंसोलिडेटेड नहीं हुए, तो इजिली लूज मटेरियल्स मिल रहे हैं. देन स्टीप स्लोप्स है. देन यहाँ पे डिजास्टर कौन से अकर हो रहे हैं, अर्थक्वेक बहुत फ्रीक्वेंटली हो रहा है. सो यही फैक्टर्स याद करो, अर्थक्वेक, ह्यूमन एक्टिविटीज इंक्रीज हो रही है, उत्तराखंड देख लो अभी जोशीमठ क्राइसिस, स्टीप स्लोप, वेजिटेशन डिफॉरेस्टेशन हम कर रहे हैं ये भी रिस्पॉन्सिबल है, अनकंसोलिडेटेड मटेरियल्स. तो दीज आर दी फैक्टर्स एडिंग लैंडस्लाइड इन दी दिस हिमालय रीजन. सेम इज द केस फॉर दी दिस थिंग व्हाट डू यू से वेस्टर्न घाट्स. वहां पे क्या स्टीप स्लोप्स देखो, वेस्टर्न घाट्स में क्या इट लुक्स लाइक दिस, वेस्टर्न स्लोप स्टीप है, ईस्टर्न स्लोप जेंटल है. तो वेस्टर्न स्लोप जहाँ पे स्टीप है हमें वहां पे लैंडस्लाइड दिखते हैं, जैसे अभी रिसेंटली पुणे लैंडस्लाइड, देन केरला में लैंडस्लाइड्स हुए, वेरियस रीजंस. देन डिजास्टर्स यूजली वहां पे क्या होते हैं, यूजली यहाँ पे हिमालय के केस में डिजास्टर था अर्थक्वेक, यहाँ पे डिजास्टर मेनली के साइक्लोन आ रहे हैं. साइक्लोन इज रिस्पॉन्सिबल इवन हैवी प्रेसिपिटेशन वी नो थ्रू मानसून ऑन द वेस्टर्न स्लोप्स ऑफ द वेस्टर्न घाट्स, मैक्सिमम अमाउंट ऑफ रेनफॉल टेक्स प्लेस ड्यू टू मानसून, सो प्रेसिपिटेशन इज ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल. देन ह्यूमन एक्टिविटीज ऑन द वेस्टर्न घाट्स, व्हाट इज हैपनिंग, वी आर कटिंग दोज एरियाज फॉर द प्लांटेशन पर्पज, plantation purpose, dams, infrastructure projects, for all this what we are doing, removing the vegetation. So vegetation responsible, steep slope, precipitation, human activities we have already seen, agriculture, mining, this plantation, disaster. But in case of this southern part, western parts, we have consolidated material, not unconsolidated. Ye dhyan rakhna bas. So landslide in western parts kyun hai, although it is stable, consolidated rocks hai, but still steeper slope hai, right? Escarpments means cliffs, right? Then mechanical weathering is taking place due to temperature change, because ye tropical area mein aata hai. Landslide western parts mein kyun hai, tropical areas, so high temperature, so yahan pe kya hai, temperature expansion or contraction. So, ये एक एडिशनल फीचर है. ऐसे हम बोल सकते हैं हिमालयस में फ्रॉस्ट वेजिंग हो रही है, पर ये इतना डोमिनेट नहीं करता, फ्रीजिंग एंड थॉइंग ऑफ वाटर. ऑलराइट, सो कीप दिस थिंग इन माइंड, दिस कंपैरिजन, दिस इज वन ऑफ द फेवरेट एरिया ऑफ यूपीएससी. ऑलराइट, आई होप दिस मच इज क्लियर. किसी को कोई डाउट प्लीज पूछ लो, इफ एनीवन हैज एनी डाउट. Okay, no doubt. Let's resume. Okay, then last, our exogenic process, we have seen mass movement and we have seen weathering. Last is erosion and deposition. So erosion and deposition, we have seen which is the force responsible for it, kinetic energy. Kinetic energy is responsible simply when any object is moving, that energy which is possessed by that object, that is kinetic energy. Okay, so what is erosion? Erosion is nothing but simple terms mein, it is simply what you are just acquiring a rock particle, lifting it up, picking it up and moving to the some other place. So from that place, what has happened? You have eroded that rock because you have removed the part of that particular rock. And at another place, what is happening? Deposition. You are depositing at some place. So deposition is taking place. So over here, erosion takes place. And at the destination place, what is happening? Deposition. And it is done by what? Some agent is involved. Some entity. It could be water. Water is uplifting and moving to another place. Glacier. Then wind. Even humans are responsible. Right? So this is what we'll be studying now. Erosion and landforms created by different kind of erosional agents. Right. So weathering aids the
erosion. It is not precondition for erosion. Right? And there is a degradation of relief. All right. So degradation means degradation. Gradation means increase of high, increase in height of relief. Degradation means wearing down of relief. And which are processes involved? Weathering, mass movement, and erosion. All these are part of degradation. All right. So what are agents of erosion? Winds, running, wind. Simply water ke three states hote hain. Gas mein convert to wind. Liquid mein water, running water. And frozen water is glacier. So ye sab kis pe depend kar rahe? Climatic condition pe, temperature pe. Because temperature high hoga, wind mein convert hojega. Temperature low hoga, glaciers mein. Normal hai to water. So water ke different states, gas, liquid, solid. Solid is glacier, liquid is water, running water, gas is wind. So what is happening? These are controlled by, basically state of water is controlled by what? Temperature. So that's why we say agents controlled by climatic conditions. So UPSC can ask question, actually optional mein puchha hua UPSC ne. So MCQ bana sakta hai aise prelims mein bhi, ki which of the following geomorphic agents are controlled by climatic conditions. Ye dhyan rakhna. And then agents controlled by the location and interface of lithosphere and hydrosphere waves. अब देखो लिथोस्फीयर और हाइड्रोस्फीयर ये कहाँ मीट कर रहे हैं बीचेस पे बिकॉज जहां पे लैंड है एंड वाटर मीट कर रहा है वहां पे क्या क्रिएट हो रहा है बीचेस क्रिएट हो रहे हैं तो वहीं पर ही हमें वेव्स मिलेंगी कि वहीं पे वाटर वेव्स आएंगी और हिट करेगी सो इट डिपेंड्स इवन जैसे लेक्स हो गए लेक्स के अराउंड लैंड हो गया बीच में वाटर पर वहां पे वेव्स की इंटेंसिटी कम होती है पर अक्रॉस दी ओशन सरफेस हमें वेव्स की इंटेंसिटी ज्यादा मिलेगी सो वेव्स किस पे डिपेंड करते हैं लोकेशन बिकॉज वहां पे ऑब्वियसली ओशन सरफेस में जो लैंड होना चाहिए राइट सो दे आर मेनली कंट्रोल्ड बाय व्हाट दिस इंटरफेस ऑफ लिथोस्फेयर एंड हाइड्रोस्फेयर देन सेकेंड एजेंट इज ग्राउंड वाटर तो ग्राउंड वाटर किस पे डिपेंड कर लिथोस्फीयर इंटरनल रॉक्स तो वहां पे अगर वाटर मूव कर रहा है तो वाटर तभी मूव कर पाएगा अगर जो रॉक्स इनसाइड द अर्थ है वो लिथोस्फीयर में है दे शुड बी वीक और दे शुड हैव पोरोसिटी पोरस होनी चाहिए परमेबिलिटी होनी चाहिए तभी वाटर मूव कर पाएगा वन प्लेस टू अनदर प्लेस अगर पोरस ही नहीं होगा तो परमेबल नहीं होगा तो रॉक एक पोरस पे रुक जाएगा पर सेकेंड पोरस पे रीच नहीं कर पाएगा बिकॉज इंटरनल कनेक्टिविटी नहीं है So groundwater, the rock should be soluble and it leads to formation of special type of topography, karst topography. So ye dhyan rakhna, lithosphere wala, sorry, agents of erosion, kaun kisse determine hota hai, control hota hai. All right. After eroding the place, it leads to deposition of rocks. So deposition is a consequence of erosion. So deposition kyun ho raha hai? Jo agar water yahan se pick karke kahin aur deposit kar raha hai. To jo water yahan pe pick kar pa raha tha ki uske paas energy thi. But after some time, it gets tired or it doesn't have energy to carry the rock material to some other place. So what happens? It starts depositing the rock material. So it leads to deposition of rocks. Right? Or deposition kaise hogi? Pehle kisko chhodega wo? Heavier materials. Fir medium size. Fir small size. So initially, coarser size materials are deposited, then finer size. So coarser are deposited first, then finer size particles in the end. So agents of erosion are agents of aggradation also. यहाँ पे erosion कर रहे हैं degradation. यहाँ पे क्या कर रहे हैं aggradation. Because एक के ऊपर rocks accumulate करते जा रहे हो deposit करके. So आप क्या कर रहे हैं new structure create कर रहे हो. इसी को aggradation बोलते हैं. Right. So for your future reference, यहाँ पे क्या हो रही है degradation. यहाँ पे क्या हो रहा है aggrade. वो भी याद रहेगा भी
ओके अब लैंडफॉर्म देख लेते हैं. देखो मैंने डायग्राम सी दिए क्योंकि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, हम सिर्फ बेसिक समझेंगे और इसी से क्वेश्चन भी डायरेक्ट ही आएगा. इसमें कुछ वो नहीं आएगा, घुमा फिरा के नहीं आएगा. अगर आएगा, अभी तक पूछा नहीं यूपीएससी ने. देखो दिस इज माउंटेन स्लोप, तो रिवर्स जहां से ओरिजिनेट होती है उसे हम क्या बोलते हैं, सोर्स. जहां पे एंड हो रही है वो माउथ ऑफ द रिवर, ये ध्यान रखना कीवर्ड्स. सोर्स यहाँ पे क्या, माउथ ऑफ द रिवर. पहली बार सोर्सेस ऑफ रिवर कुछ भी ग्लेशियर्स हो सकते हैं, हैवी रेनफॉल, एनीथिंग कुड बी देयर. नाउ वाटर विल स्टार्ट फ्लोइंग. तो अभी क्या वाटर, देखो हाई स्लोप से स्टीप स्लोप से मूव कर रहा है, तो वाटर क्या एनर्जी होगी, वो मूव करेगा स्टीप स्लोप से नीचे मूव कर रहा है, सो इट विल मूव विद फास्ट पेस. सो जब फास्ट पेस से मूव कर रहा है तो वाटर क्या करेगा, अब ह्यूज अमाउंट ऑफ वाटर है तो पहले वैली छोटी थी, इट विल इंक्रीज इट्स वैली और क्या करेगा, इट विल इंक्रीज इट्स डेप्थ. सो इसके वजह से क्या क्रिएट हो रही है, वी शेप वैली क्रिएट हो रही है. और यहाँ पे क्या इन्वॉल्व है, इस स्टेज में वर्टिकल इरोशन विल टेक प्लेस बिकॉज इट विल इरोड द डेप्थ, डेप्थ ऑफ, और यू कैन से ओशन, रिवर बेड इज इरोडेड. So it will create the various phenomena, V-shaped valleys, even I-shaped valleys, जिसको हम gorges बोलते हैं. ये difference ध्यान रखना, gorges, V-shaped, V-shaped valley, जहाँ पे क्या V-shaped valleys में क्या होता है कि जो top of the valley है and bottom of the valley, top of the valley के wide है, bottom of the valley narrow है. I-shaped valleys में क्या है, top of the valley and bottom of the valley, they are almost same size, same width. उसको gorges बोलते हैं. Gorges कौन बनाते हैं? Antecedent rivers बनाती है. वो कौन कौन सी antecedent rivers है? ये आपका homework है, देखना. Indian geography में भी हम देखेंगे. Satluj वगैरह, Satluj Indus, right? Then initially क्या है? अब ये erode क्या करे? Base को. तो जब base को erode करेंगे, तो हमें कैसे दिखेगा surface? ऐसे दिखेगा. बिकॉज नीचे रोड करते जा रहे हैं, वैली डीपनिंग हो रही है, धीरे धीरे ये सारे मर्ज हो जाएंगे. सो इट इज क्रिएटिंग व्हाट, वाटरफॉल्स. स्मॉल साइज वाटरफॉल्स को बोलते हैं हम रैपिड्स, राइट. तो ये ध्यान रखना बस. तो इसके लैंडफॉर्म्स क्या क्या क्रिएट हो रही है, अगर हम देखें, माउंटेन स्लोप्स क्रिएट कर रहे हैं, वी शेप्ड वैलीज, वाटरफॉल्स, रैपिड्स, ये क्रिएट हो रहे हैं. दिस इज जब ये क्या है, यूथ स्टेज में, youth stage, when it enters the foothills of the mountains, foothills of the mountains, plain area में enter कर गया, तो यहाँ पे देखो gradient कम हो गया, slope gradient is less, तो यहाँ पे energy कम होगी, so it won't be able to carry forward the heavier material, so it will start depositing, तो foothills of the hills पे क्या करेगा, it will start depositing coarser materials, और जो final materials है उसको आगे अपने साथ carry करके लेके जाएगा. So, जब कोर्स मटेरियल्स को डिपॉजिट कर रहा है तो ये क्या क्रिएट कर रहा है, एलुवियल कोन्स, कोन्स की फॉर्म में दिखता है ये ट्राइंगल. और यहाँ पे वेरियस काइंड ऑफ लैंडफॉर्म्स क्रिएट होते हैं. पहले डिपॉजिट होते हैं कोर्स मटेरियल्स, उसको बोलते हैं कोर्स मटेरियल्स, उसको बोलते हैं बब्बर रीजन. देन उसके बाद थोड़े से छोटे साइज के, फाइनल साइज के, उसको बोलते हैं तराई रीजन. तो बब्बर रीजन में आप देखो रॉक्स ऐसे इतने बड़े बड़े, तो वाटर क्या करेगा, नीचे चले जाएगा क्योंकि रॉक्स में गैप है, तो हमें सरफेस पे कोई वाटर नहीं दिखता, वाटर कहाँ दिखता है, हमें नीचे. सो इट अपीयर्स लाइक डिसअपीयरिंग ऑफ रिवर्स, पर वापस जो आगे मूव कर रहे हैं तो वहां पे क्या स्मॉल साइज ऑफ सेडिमेंट्स है, तराई रीजन. तो फिर से जो नीचे वाटर मूव कर रहा था वो ऊपर सर्फेस पे आ जाएगा, बिकॉज स्मॉल साइज पार्टिकल्स है रॉक्स के, तो वाटर नीचे मूव नहीं कर पा रहा, ऊपर सर्फेस पे मूव करेगा, तो तराई रीजन में हमें क्या दिखता है, रीअपीयरिंग ऑफ रिवर्स. और वहां पे क्या, अब देखो ये एक ट्रिक याद रखना, तराई रीजन जो इंडिया में जहां जहां तराई रीजन है वहां पे रीअपीयरिंग ऑफ रिवर हो रहा है, तो वहां पे हमें क्या दिख रहा है, स्वैम्प्स एंड मार्शेस, वेजिटेशन है, वाटर भी अवेलेबल है, तो वहां पे हमें क्या दिखेंगे, नेचुरल पार्क्स, नेशनल पार्क सॉरी, बिकॉज फॉरेस्ट एरिया क्रिएट होगा तो वहीं पे नेशनल पार्क. तो जितने इंडिया के अच्छे अच्छे नेशनल पार्क है वो तराई रीजन में मिलेंगे, ये ध्यान रखना, बब्बर एंड तराई रीजन मेनली, तराई इज द बेस्ट.
तो जब ये प्लेन एरिया में एंटर कर रहे हैं तो क्या फॉर्म कर रहे हैं, रिवर विल इंस्टेड ऑफ मूविंग इन स्ट्रेट डायरेक्शन इट विल स्टार्ट मूविंग इन कर्व डायरेक्शन, इसको हम बोलते हैं मेंडस। और मेंडस में क्या क्या इन्वॉल्व है, मेंडस में टू प्रोसेसेस इन्वॉल्व है, इरोशन भी एंड डिपोजिशन भी, दोनों इन्वॉल्व है। देखो अभी रिवर स्ट्रेट मूव कर रही थी तो रिवर एकदम से वाटर इंक्रीज हो गया, सो व्हाट वुड हैपन, एक तो इस रीजन में लेटरल इरोशन, क्योंकि अब उसके पास इतना पानी नहीं है और इतनी फोर्स नहीं है कि वो अपने बेड को फिर से इरोड करे, सो वो वाटर लेवल इंक्रीज हो गया, स्लो ग्रेडियंट नहीं है, तो इट विल स्टार्ट हिटिंग द वॉल्स ऑफ द रिवर, सो अल्टीमेटली व्हाट वुड हैपन, दिस इज द वैली रीजन, वॉटर विल स्टार्ट हिटिंग द साइड वॉल्स, तो इसको बोलते हैं लेटरल इरोशन, तो लेटरली अट्रैक्ट करेगी। नाउ व्हाट विल हैपन, रिवर अगर स्ट्रेट मूव करती है इट विल स्टार्ट कर्विंग, इट विल स्टार्ट कर्विंग। अब देखो वॉटर मूव कर रहा है, अब देखो वाटर जो मूव कर रहा है वो क्या कर रहा है, इस वाली स्लोप पे हिट करेगा वाटर, बिकॉज वाटर अगर इसको बड़ा कर लेते हैं, अब देखो ये ओरिजिनल कोर्स था, अब वाटर अगर मूव कर रहा है तो वाटर स्लोप की इस साइड पे हिट करेगा क्योंकि इस डायरेक्शन में आ रहा है, पर इस साइड पे क्या होगा, वाटर की स्पीड कम होगी, तो जो सेडिमेंट्स है क्या, वो क्या होंगे, इट विल स्टार्ट डिपॉजिटिंग इन दिस रीजन, तो इस वन बैंक ऑफ द रिवर वहां पे क्या हो रहा है, डिपोजिशन हो रही है, इस रीजन पे क्या हो रहा है, इट विल इरोड, erosion, it will create cliffs. So meanders mein kya ho raha hai, it is involvement of both processes, erosion and deposition. Ye dhyan rakhna, not just erosion part. Kyunki ek bank pe kya ho raha hai, deposition of sediments. To ye kya create kar raha hai, sandbars. Sandbars create kar raha hai. Ye dhyan rakhna. So this is meanders. और अगर बिल्कुल ही बहुत ज्यादा इरोशन हो जाए, इट विल कट ऑफ, इट विल क्रिएट द ऑक्सबो लेक, राइट, सो मेंडरिंग, राइट, तो एक जगह डिपोजिशन हो रही है, एक जगह इरोशन हो रही है, एंड कट ऑफ हो जाए, इट विल क्रिएट ऑक्सबो लेक, तो ये ध्यान रखना, ये कौन से स्टेज पे हो रहा है, मैच्योर स्टेज, मैच्योर स्टेज पे, तो क्या क्या फॉर्म हो रही है यहाँ पे, मेंडर्स फॉर्म हो रहे हैं, और साथ में और क्या फॉर्म होएगा यहाँ पे, वाटर है, वाटर स्प्रेड हो रहा है, सो इट वाटर विल स्पिल ओवर, इट विल कॉज फ्लड, तो फ्लड जब कॉज कर रहा है, अब देखो मेंडर्स ऐसे दिखता है, देख लो वाटर आ रहा है एक साइड पे डिपोजिशन, एक साइड पे इरोशन, कट ऑफ हो जाए ऑक्सबोले, हाँ अब देखो ऐसी मैच्योर स्टेज में करे वाटर है, वाटर स्पिल ओवर होएगा, तो वाटर जब स्पिल ओवर होएगा व्हाट विल हैपन, इट विल कैरी दी सेडिमेंट्स आल्सो जो वाटर्स में प्रेजेंट है, सो व्हेन इट विल डिपॉजिट व्हाट विल हैपन, इनिशियली डिस्टेंस में क्या होएगा, डिपोजिशन ऑफ कोर्सर सेडिमेंट्स, और फिर बाद में फाइनल सेडिमेंट्स डिपॉजिट करेगा ऑन द रिवर बैंक्स, तो कोर्सर सेडिमेंट से क्या क्रिएट हो रहा है, इट इज क्रिएटिंग लैंडफॉर्म, माउंटेन शेप क्रिएट हो रहा है, इसको हम बोलते हैं नेचुरल लिवीज, देन फ्लड, उसके बाद डिपॉजिट हो रहे हैं फाइनर पार्टिकल्स, उसी का क्रिएट हो रहा है फ्लड प्लेन्स, तो ये दो टर्म्स ध्यान रखना, लिवीज आर मेड ऑफ कोर्सर पार्टिकल्स, दे सराउंड द रिवर बैंक्स ऑफ द रिवर, एंड एज यू मूव अवे फ्रॉम द रिवर बैंक टुवर्ड्स द लैंड एरियाज क्या क्रिएट हो रहा है, फ्लड प्लेन्स, राइट, यही फ्लड प्लेन्स होते हैं जिसको हम बोलते हैं बबर
नहीं सॉरी, भांगर खातर, भांगर खातर तो समझ आया, फुटहिल्स पे क्या मिल रहा है, बब्बर तराई, और फ्लड प्लेन्स क्या होते हैं, भांगर खातर। तो भांगर क्या है, ओल्ड फ्लड प्लेन, खादर क्या है, न्यू फ्लड प्लेन। तो अगर डिस्टेंस पे है, सपोज ये वाले डिस्टेंस पे है, दिस इज ओल्डर फ्लड प्लेन्स, और जो भी रिसेंटली फॉर्म हुए वो न्यू न्यू फ्लड प्लेन्स, भांगर खादर, ये ध्यान रखना। सो क्या क्या फॉर्म हो रहे हैं, लिवीज, फ्लड प्लेन्स, मेंडर्स, ये कहाँ फॉर्म हो रहे हैं, मेच्योर स्टेज पे, ये लैंड फॉर्म्स ध्यान रखना। ओके, एंड व्हेन इट रीचेस द ओल्ड स्टेज, वहां पे क्या ग्रेडियंट बिल्कुल जीरो हो चुका है, ग्रेडियंट इज ऑलमोस्ट जीरो, सो व्हाट विल हैपन, डिपोजिशन ऑफ सेडिमेंट्स एंड इट लीड्स टू फॉर्मेशन ऑफ व्हाट, डेल्टास, यहाँ पे डेल्टास फॉर्म होंगे। तो यहाँ पे हमें क्या क्या मिल रहा है, इस रीजन में हमें मिल रहा है डेल्टास फॉर्मेशन एंड डिस्ट्रीब्यूटरीज, ये ध्यान रखना कीवर्ड्स। डिस्ट्रीब्यूटरीज मीन्स, एक तो देखो रिवर जा रही है उसमें वाटर ऐड कर रहा है, तो वो क्या ट्रिब्यूटरीज, अगर रिवर ही स्प्लिट हो जाए मेन रिवर, उसको बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटरीज, ये कीवर्ड्स ध्यान रखना। डिस्ट्रीब्यूटरीज फॉर्म फ्रॉम मेन रिवर, तो रिवर के लैंडफॉर्म्स क्लियर, किसी को कोई डाउट रिवर के लैंडफॉर्म्स में, इतना ही करना है, देखो डिटेल में आएगा भी नहीं, इससे ज्यादा आता है तो छोड़ देना, यूपीएससी ने पूछा ही नहीं इस पे क्वेश्चंस कभी। सिंपली फ्लड प्लेन्स को क्यों इंपॉर्टेंट है, लिवीज, लिवीज इसलिए इंपॉर्टेंट है, व्हेन यू विल बी कवरिंग अप द डिजास्टर मैनेजमेंट, सो आवर फर्स्ट मेजर शुड बी टू रिवाइव द नेचुरल लिवीज इन ऑर्डर टू प्रोटेक्ट आवर एरियाज फ्रॉम floods, so this is river part. Then we have हाँ, अगर इसको classify करना है कि erosional and depositional features, तो देखो हाँ इसमें एक वो नहीं लिखा ना, हाँ foothills पे क्या create हो रहे हैं, alluvial cones, ये depositional features है, then same near the mouth of the river क्या डिपॉजिट हो रहे हैं, डेल्टास, सो लाइक देन डिपोजिशनल फीचर्स और क्या है, मैच्योर स्टेज पे, मैच्योर स्टेज में क्या फॉर्म हो रहे, लिवीज एंड फ्लड प्लेन्स, सो दीज आर द एग्जांपल ऑफ डिपोजिशनल फीचर्स, क्योंकि ये डिपोजिशन ऑफ सेडिमेंट से फॉर्म हो रहे हैं, एट फुटहिल्स एलुवियल कोन्स, एट माउथ ऑफ द रिवर डेल्टास, एट मैच्योर स्टेज में नेचुरल लिवीज एंड फ्लड प्लेन्स क्रिएट हो रहे हैं, सो दीज आर डिपोजिशनल फीचर्स, मेंडर्स भी बोल सकते हैं, बिकॉज मेंडर्स कंपोज ऑफ व्हाट, दीज इरोजन एंड डिपोजिशनल प्रोसेस दोनों। हाँ एक चीज ध्यान रखना, मेंडर्स का ये पूछो कि यूपीएससी, मेंडर्स सिंपली दीज आर व्हाट बेंडिंग इन द रिवर, लॉन्जिट्यूड ऑफ द रिवर, सिंपली रिवर्स बेंड हो रही है, इसको मेंडर्स बोलते हैं सिंपल टर्म्स में। ऑलराइट, अब देखो मेंडर्स यूजली कहाँ फॉर्म हो रहे हैं, फॉर्म ड्यूरिंग मैच्योर स्टेज, पर आप कैन यू गिव मी एग्जांपल कि कौन सी रिवर है जिस केस में मेंडर्स आर बीइंग फॉर्म्ड ड्यूरिंग यूथ स्टेज, एक्सेप्शन है गंगा भी हो सकती है सर, सॉरी सर रिवर गंगा, नो Anyone else? I guess this has been asked by UPSC also earlier. Can you tell me which river? ध्यान रखना झेलम रिवर, दिस इज द एग्जांपल, झेलम रिवर इट इज फॉर्मिंग मेंडर्स इन इट्स यूथ स्टेज, राइट, रेस्ट ऑल आर फॉर्मिंग द मैच्योर स्टेज, बिकॉज व्हाट इज हैपनिंग, देखो रिवर इज मूविंग स्ट्रेट इन हिमालयस, और यू कैन से इन अपर
in this portion, in the youth stage, river is surrounded by the mountain valleys, mountain slopes, so it is not able to erode horizontally. So that's why it is not getting any meanders. But when it enters the mature stage, river, it is surrounded by the floodplains. And floodplains are what? They are made up of what? Sediments only. There is no hard rocks. So what is happening? River is able to erode its floodplains and is creating meanders. So that's why it is creating in the mature stage. But exception is in the youth stage, one river is creating meanders, that is Jhelum River. And reason kya, basically it is flowing through a city, Srinagar se flow kar raha hai, to wahan pe already bends present hai. To wahan pe already bends present hai, isliye wahan pe jo water flow kar raha hai, wo bends mein hi flow kar raha hai. That's why it appears like it is creating meanders. Ye reason hai mainly. It's not like that ki river ne create kiya, wo already wahan pe uska root hi waisa tha, bend wala. That way it is creating meander at youth stage, Jhelum River. पे देख सकते हो नियर श्रीनगर एंड आई होप यू नो दैट दल लेक इज पार्ट ऑफ दिस झेलम रिवर ओनली ऑलराइट दिस थिंग यू नीड टू रिमेम्बर ऑलराइट आई गेस टाइम हो गया अब तो जल्दी हो जाएगा आई होप दिस वे हो जाएगा जल्दी इट्स हार्डली 10 मिनट्स थिंग ऑलराइट ओके एनी अदर डाउट प्लीज डू आस्क मी इफ यू हैव एनी डाउट प्लीज आई होप वी हैव डिड द डिवीजन वी स्टार्टेड विद दिस पार्ट एंड यू हैव गॉट अ बेसिक आइडिया दैट लैंडफॉर्म पार्ट इज नॉट दैट मच इंपॉर्टेंट यू जस्ट नीड टू हैव अ बेसिक आइडिया And even after having just look at these diagrams, you'll get a basic idea of these landforms. And it would be enough to answer the questions because UPSC won't go in depth of these questions. Because UPSC has never asked questions on these. Even if it does, it won't go into depth. So that's why we just have to understand the basics. This is what we did. Basics of weathering, mass movement, and now erosion and deposition. And we'll see the landforms. We'll just understand what are the different type of landforms. And what kind of shape of landform is known by what name? That is it. That is enough. This is what, and erosional and depositional landforms. So we have seen in case of river, depositional landforms are these alluvial cones, deltas, levees, floodplains. That is it. These are enough. UPSC will never go into depth of this question because these are not my favorite areas of UPSC. All right.